a bead bag in which I was doing my japa. They were scanning that also. And sometime in the security system, they can even, through medical reports, find out whether you are having corona positive or whatever not. But maximum, that is the limit. Not more than that. No security system has access to know what is going in your mind. What is the state of your consciousness? No security system can detect. So Bhagavad Gita is taking us to another realm. The realm which we have no access of. We can maximum detect the lowest of the smallest of the chips, everything through metal detectors, whatever. Or maybe at max some current viruses, etc. But can we have any machine by which we can know what is going in mind of a person? As of not. As of now we don't have. English is comfortable? Hindi? No, I am comfortable in all languages. Whatever you speak, Hindi, English, whatever you can. अभी तक हमारे पास ऐसी कोई भी मशीनें नहीं है जो मन की गतियों को समझ सके. तो भगवद गीता, क्योंकि अभी हम लोग इतनी प्रयास करें, हर एक कंपनी की उम्मीद होती है कि हाइट तक अपनी कंपनी को ले जाए सफलता की. हाँ, आप लोग सब इसी उद्देश्य से रोज़ मीटिंग करें कि हमारी ये जो कंपनी है एकदम नाम भी है टॉप टॉप केमिकल टॉप सीमेंट समथिंग. तो ऑल ऑफ यू आर मीटिंग फॉर व्हाट? कि हम लोग अपने एम्प्लॉयज़ के थ्रू, यू हैव अ स्ट्रेंथ ऑफ ऑलमोस्ट 1000 एम्प्लॉयज़, मोर देन दैट. तो हमारा विजन क्या है कि विथ ऑल ऑफ द टीम वी कैन डू समथिंग वेरी अमेजिंग, इजंट इट? सो भगवद गीता इज टेलिंग अबाउट सम कंसेप्ट. सो आई विल टेल यू वन कंसेप्ट, स्मॉल कंसेप्ट, देन वी विल टेक क्वेश्चन आंसर्स. So Bhagavad Gita is telling that don't just remain a manager, become a leader. Bhagavad Gita is telling don't remain a manager, become a leader. So what is the difference between a manager and a leader? Can somebody want to say something? Manage leader. What is the difference between manager and a? Management who manages the things. Yes. A leader who controls to manage how to you are to control. This is my opinion. When wonderful thoughts of Mr. Parekh that one who manages the thing, leader is one who have more, overall more control over. Yes, anybody else? कोई बोलना चाहेंगे manager में और एक leader में क्या अंतर है? ये समझना बहुत जरूरी है. Manager और leader में कुछ अंतर है कि दोनों एक ही है? मैनेजर है कि दोनों एक ही है And leader is also managing some managers. Motivational ideas. Yeah, something close to the answer, not exactly. Yes, you are saying something. Manager तो actually जो नीचे वाले उसको manage करते हैं. Manager अलग-अलग होता है, लेकिन leader जो है वो always leading from front. और चाहे वो खराब हो चाहे अच्छा हो, उसको lead करता है वो leader होता है. To boost up to the person who manages the things. Exactly, boosting up. Manager gets thing done. Manager gets thing done. काम करवा लेगा. लीडर को दिमाग लगाना पड़ता है. समझ रहे हैं कि वो आदमी इंस्पायर्ड है कि नहीं, उसकी प्रोडक्टिविटी को बढ़ाना. सो मैनेजर आपको क्या कर सकते हैं, वो चीज़ों को एफिशिएंट बना सकते हैं. लेकिन लीडर लोगों को एफिशिएंट बनाते हैं. चीज़ों को एफिशिएंट बनाना अलग हो गया और लोगों को एफिशिएंट बनाना. तो वाइट बोर्ड काम कर रहा है? मार्कर इज देयर? कैन आई यूज वाइट बोर्ड? हाँ,
can I, there, what about is that? हाँ, so if I am writing there, it's okay. No. तो देखिए आप लोग यहाँ पर, हाँ, तो most of the time people what they are doing, managers जो smart managers, एक lower level manager हो गया, type A manager, जो एक standard pattern है, ऐसे ऐसे कार्य होते हैं, वो ऐसे काम करवा देंगे, ये होता आया है 10 सालों से, देखो तुम्हारी ये जॉब प्रोफाइल है, ऐसे ऐसे काम करो। मैनेजर डिफाइन कर देगा, उसके आज टीम में 10 लोग हैं, ये डिफाइंड व्हाट इज वी आर गोइंग टू अचीव, टास्क उसने डिवाइड कर दिया, सबको कैटेगराइज कर लिया, आप ये करेंगे, आप ये करेंगे, ये करेंगे, और सब लोग अपना अपना काम कर लिए, नहीं किया तो उसको कुछ इंस्पिरेशनल चीज़ें देंगे कि ये करेगा तो ये आपको बेनिफिट्स मिलेंगे, नहीं करोगे तो पनिशमेंट मिलेंगे। सो ही गेट्स थिंग दैट दिस इज, दूसरा मैनेजर क्या करता है, वो क्या करता है, सोचता है कि स्किल्स बढ़ानी पड़ेंगी, तो वो स्किल्स की ट्रेनिंग देता है। ये आजकल बहुत कॉमन है कि लोग क्या करवा रहे हैं अपने, मैं जब IBM में काम करता हूँ तो दे विल ऑफर अस लॉट ऑफ फ्री कोर्सेज कि ये कोर्स कर लो, कम्युनिकेशन स्किल्स सीख लो, ये सीख लो, वो सीख लो, होता है ना, मैनी स्किल्स सिखाए जा रहे हैं कि भाई मेरा जो टीम में है मेंबर, वो अगर स्किल सीख लेगा तो ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म करेगा। अगर उसको सही से कम्युनिकेशन करना नहीं आता तो कम्युनिकेशन करना सीख जाएगा तो अच्छे से, मतलब मिस्टेक हो रही, मैं उसको कुछ बोलता हूँ सुनता नहीं वो, मतलब तो उसको कम्युनिकेशन स्किल सेमिनार कर लिया 2 घंटे का, अरे भैया लिख लो, नोट डाउन कर लो, कुछ भी चीज़ें उसको वर्बल वे में, वर्बल को क्या करो, लिख के भेज दो कि आपको ये काम करना है इस तारीख को, नहीं तो फिर बोलेगा सर आप बोले थे, मैं सुना था कि 17 को कम्प्लीट करना है, अरे मैं बोला 16 को कम्प्लीट करना है, अब उसमें 2 घंटा बर्बाद हो रहे। तो कम्युनिकेशन ट्रेनिंग भाई जो भी हो, मिनट्स मीटिंग बना के मेल कर दो कि ऐसे ऐसे है, फिर एम्बिग्यूटी नहीं रह जाएगी। आई एम जस्ट गिविंग एग्जाम्पल बाई स्किल्स ट्रेनिंग एफिशिएंसी ऑफ पीपल कैन बी, तो ये बेटर मैनेजर है जो स्किल्स को इम्प्रूव कराता है टीम्स की। बट इससे भी ऊपर लीडर, इससे भी ऊपर क्या है, लीडर अलग डायमेंशन में काम करता है, स्किल्स तो इम्प्रूव करा ही रहा है, ही ऑल्सो सी वर्ड कि इज माई, देयर इज अनदर वेक्टर कॉल्ड एज विल, क्या इच्छा कर रहा है क्या उसको काम करने की, नहीं कर रहा, हो सकता है वो इंस्पायर्ड ही नहीं हो, उसकी फैमिली में कुछ प्रॉब्लम चल रहा है, मान लीजिए उसकी बच्ची वाइफ बीमार, अब उसको कितना भी स्किल दे दीजिए, स्किल्ड भी है लेकिन बेचारा उसका बैक ऑफ द माइंड वाइफ का कुछ प्रेगनेंसी प्रॉब्लम चल रहा है, तो दैट अफेक्ट्स हिज वर्क और नॉट, यू में से नहीं, इससे क्या फर्क पड़ता है, फर्क पड़ता है कि नहीं पड़ता है, पड़ता है। अब इसको आप लॉजिकली नहीं समझा सकते, टेक्निकली नहीं समझा सकते, दे ये भगवद गीता एक अलग रैम पे उठ जाती है। ये आप केवल मशीन से डील करके नहीं सीख सकते, पीपल से डील करके आदमी ये सब चीज़ सीख सकता है। तो भगवद गीता में भगवान बता रहे हैं कि भाई विल भी इम्प्रूव कराना, अच्छा लीडर क्या करेगा, वो लाइफ में इन्वॉल्व रहता है, लोग उनके लाइफ को जानता है, जो ज़रूरत पड़ती है उस समय वो करता है, कभी डांटना पड़ता है डांटता है, कभी प्रेम करना है, कभी कोई फॉरगिव करना पड़ता है, वॉट एवर रिक्वायर्ड टू बूस्ट अप अ पर्सन, इट कैन बी डिफरेंट एट डिफरेंट। सो भगवद गीता में भगवान एक हायर डायमेंशन पर हमको ले जा रहे हैं। तो मोस्ट ऑफ द पीपल इन द कंपनी दे डील विथ हाउ दे मैनेज, सपोज दिस क्वाड्रेंट वन इन विच सम पीपल हैव स्किल्स ऑल्सो एंड विल ऑल्सो, ऐसे लोग हम खोजते, हम जाके सिलेक्शन करके आते हैं कहीं पर भी, ऐसे लोग को खोजते जिसकी स्किल्स भी अच्छी हो, विल भी अच्छा, एटीट्यूड अच्छा और टेरिफिक हो, ऐसे लोग को हम हायर करते हैं और इनके थ्रू हम अपना काम चलाते हैं। दैट्स नॉट थिंग रॉन्ग विद दैट, बट there are some people who may not have good, very good skills, but they have good will. तो manager जो होता है, leader जो होगा, वो अलग लोग से अलग deal करेगा, जिसके पास skills नहीं लेकिन will है, अभी perform नहीं कर रहा है लेकिन बाद में perform, थोड़ा उसको invest करेंगे, थोड़ा उसको encourage करेंगे, अभी वो थोड़ा सा disheartened हो रहा है, सर मेरे से नहीं हो पाता है।
तो मोस्ट ऑफ टाइम वी इफ यू आर मैनेजर वी मोर डिसहार्टेनिंग कि तुम कुछ काम का नहीं, लेकिन थोड़ा सा उसमें इन्वेस्ट किया जाए तो हो सकता है लॉन्ग टर्म में बहुत प्रोडक्टिव एंड ही विल बी योर मैन क्योंकि आपने उस पर इन्वेस्ट किया, उसको अपने आप पे भरोसा. लाइक आई वॉज स्टेइंग इन धनबाद इन वन प्लेस कॉल्ड झरिया. सो आई हैव लॉट ऑफ टैलेंट बट आई वॉज नॉट नोइंग माई टैलेंट. सो वन ऑफ माई फ्रेंड ही टोल्ड दैट यू कैन डू अ NTSC एग्जाम ऑल दिस थिंग. आई वॉज नॉट नोइंग बट ही फिल्ड माई फॉर्म एटसेट्रा एंड देन आई क्वालिफाइड IIT एटसेट्रा. सो मेनी टाइम्स वी मे नॉट नो मेनी थिंग्स बट सम पीपल कैन इंकरेज अस बाई दैट बूस्ट वी कैन डू इट. सो देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ पीपल. सो देर आर सम पीपल हु मे नॉट हैव सो मच ऑफ स्किल बट दे हैव विल. सो मेनी टाइम इन आवर मॉड्यूल ऑफ वर्किंग इफ यू वर्क जस्ट एज अ मैनेजर वी वॉन्ट टू गेट थिंग्स वेरी क्विकली डन. वी फोकस ऑन दिस कैटेगरी ऑफ पीपल एंड इन्हीं से हम काम निकाल के अपना काम. इसके कारण क्या होता है 20% पीपल डू 80% ऑफ द वर्क. क्या होता है 20% ऑफ द पीपल डू 80% ऑफ द इन मोस्ट ऑफ द कंपनीज जहाँ अगर मैनेजर्स मैनेज कर रहे हैं तो 20% लोग ही 80% काम करें. वो बहुत ज़्यादा काम करते बाकी एवरेज काम करते. लेकिन अगर हम स्क्वाड्रन पे वर्क करें जो लोग की स्किल्स नहीं है उनका विल है उनको हम क्या करें थोड़ा सा इंस्पायर करें इंकरेज करें तो वो लोग जब स्किल्स डेवलप कर लेंगे तो वो लोग और भी ज़्यादा परफॉर्म. देन इट कम्स टू क्वाड्रेंट 3. सपोज द पीपल हु डिडंट हैव विल आल्सो स्किल आल्सो देन वी मे हैव टू पर्सनली टॉक टू दिस पीपल कि भाई क्या हो गया आपको. मतलब हो सकता है उनके लाइफ का कुछ प्रॉब्लम चल रहा हो, उसकी हेल्थ प्रॉब्लम हो, कभी कुछ कारण बस. सो अ गुड लीडर हैज़ टू बी ओवरऑल अवेलेबल एंड नॉट जस्ट यू नो गेट थिंग्स डन लाइक अ मैनेजर. सो दिस इज डिफरेंस बिटवीन अ मैनेजर एंड अ लीडर. मैनेजर विल गेट थिंग्स डन एंड ही विल हैव हिज प्रोफाइल ऑफ अ बॉस. वो अपनी बॉस की प्रोफाइल को नहीं छोड़ सकता. तो ख़राब नहीं है बॉस की प्रोफाइल रखना, अच्छा है वो अचीव कर रहा है. लेकिन बॉस की प्रोफाइल रख के क्या प्रॉब्लम हो रहा है कि कभी कभी उसको दूसरी प्रोफाइल लेनी थी वो नहीं ले पा रहा. जैसे भगवत गीता में भगवान कृष्ण एक बहुत अच्छे लीडर, कैसे चालू करे अपनी सेवा, चैरियट ड्राइवर, सारथी के रूप में, ड्राइवर के रूप में, क्योंकि वो जरूरत था उस समय. सोचिए अर्जुन से बड़े पोजिशन पर हो गए वो क्या रोल लिए, वो सारथी का. और इतने बड़े युद्ध मैदान में आवाज़ सुनाई नहीं देगी, अगर आपको राइट जाना तो आप नहीं बोल सकते कि कृष्णा टर्न राइट. उनको लात मारनी पड़ेगी तब उनको समझ में आया कि इधर मारेंगे तो इधर जाओ, इधर मारेंगे. सो ही इज़ रेडी टू टेक दैट रोल टू हेल्प हिज सबॉर्डिनेट, टू हेल्प हिज सबॉर्डिनेट ही इज़ रेडी टू टेक दैट रोल ऑल्सो. एंड फिर जब जरूरत पड़ा कि नहीं अब ये चलाने से नहीं होगा, अभी और डिस्करेज हो गया, देन ही इज़ रेडी टू गाइड ऑल्सो कि देखो तुम गलत कर रहे हो. मीन्स लीडरशिप मीन्स सिचुएशनल लीडरशिप. जब जरूर जो जरूरत रोल हो, कभी कभी जूनियर को डांटना पड़ेगा, कभी कभी उसको अपने से ऊपर उठाना पड़ेगा, कभी कभी उसके फैमिली के बारे में बात करना पड़ेगा, वाट एवर हेल्प्स हिम टू इम्प्रूव हिज स्किल एंड. अगर ये करते हैं हम तो हमारे पास फिर हमको जो लोग मिलते हैं तो हमारा वो लोग बहुत प्रोडक्टिव हो जाएंगे धीरे धीरे. इनिशियली टीम में टेक लॉट ऑफ टाइम. सो लीडर हैज टू गिव लॉट ऑफ टाइम. लीडर शुड नॉट ओनली हिमसेल्फ बी अचीवर, दैट इज अ मैनेजर. मतलब ही कैन गेट हिमसेल्फ ऑल्सो अचीव, ही कैन गेट थिंग्स डन फ्रॉम अदर्स ऑल्सो. लीडर हैज टू बी वेरी वेरी. सो दिस इज वॉट इज टॉट इन भगवद गीता, वन ऑफ द कंसेप्ट ऑफ भगवदगीता. लाइक दैट देर आर सो मेनी कंसेप्ट ऑफ भगवदगीता. So many time why we are not able to do this is because of some insecurity. So leader, one of the role of leader is to empower his juniors. What a leader has to do? Empower his juniors. अगर leader हमेशा ही leader वही रहेगा तो दूसरे बच्चे अगर leader follower ही रहेंगे तो उसी को हमेशा manage करना पड़ेगा. लेकिन leader की successful यही है कि legacy वो दूसरे को leader बना दे, वो दूसरों को भी क्या बना दे कि वो नहीं भी रहे तभी भी काम उतनी एफिशिएंसी से चले. मीन सक्सेसफुल लीडर.
सक्सेस मतलब क्या, उसने ऐसा लीडर्स बनाया, इतना सिस्टम बनाया है, नहीं भी रहने पर मतलब धीरे धीरे उसके वैसा ही काम हो रहा है। लीडर्स विल नेवर बी इंडिस्पेंसिबल, कि वो नहीं है तो फिर गया, वो नहीं है तो प्लांट पूरा डूब गया, ऐसा नहीं होता। सफलता आपकी लीडरशिप की तब होगी जब आपने ऐसे लोग क्रिएट किए जो आपके एब्सेंस में इफ नॉट बेटर देन यू एटलीस्ट दैट मीन्स यू आर सक्सेसफुल लीडर। इसके लिए मेन प्रॉब्लम क्या आती है, लोग इनसिक्योर हो जाते हैं, लीडर्स मैनेजर्स कह रहे मेरा वो ले लेगा तो मेरा तो रिस्पेक्ट ही नहीं रह जाएगा, तो इसका मतलब उसने मेहनत नहीं की, उसने लोगों को इंस्पायर नहीं किया। अगर उसने धीरे धीरे सबको डेवलप किया तो लोग वो छोड़ेगा भी तो पाँव पकड़ेंगे, सर आप मत जाइए, अरे तुम लोग कर लेगा टेंशन मत लो, नहीं सर फिर भी आप रहिए, आप ही के आशीर्वाद से कर पाएंगे, लेकिन समझ रहे हैं। तो भगवान कृष्ण भी सब कुछ कर सकते थे, ऐसा नहीं कि उनके में पावर नहीं था, वो क्या नहीं हरा सकते थे क्या दुर्योधन को पांडव कौरव, लेकिन ही इम्पावर्ड हो अर्जुन। फिर कंपनी को आगे बढ़ना है तो आप तो एक समय आपकी एफिशिएंसी कम हो जाएगी, एज बढ़ने लगेगी, आफ्टर 60 50 60, आपकी जो एनर्जी 25 साल में थी उछल कूद कर सकते थे अब उतनी है क्या, 25 साल की उम्र में आपकी जो एनर्जी थी, आई प्रीच ऑल ओवर इंडिया, तब एक आदमी से मिल रहा था बताया 25 साल में पहुंच में 150 किलोमीटर रोज बाइक चलाता था, 60 किलोमीटर ऑफिस जाता था, वहाँ से 30 किलोमीटर वर्क करता था फिर वापस आता था, अभी तो पहुंच मेरा गांव 25 किलोमीटर वहाँ नहीं जा सकता, अभी 51 एज हो गई वो बताया। तो बॉडी की एफिशिएंसी सेम नहीं रही, सो गुड लीडर इनिशियली विल वर्क विद बॉडी, वो जब यंग होगा तो अब खुद भी अपने आप को एग्जॉस्ट करेगा, सब कुछ सीखेगा, अच्छे से परफॉर्म करेगा, बट एज एज इज इंक्रीजिंग ही विल शिफ्ट हिज गियर फ्रॉम बॉडी टू माइंड। अब वो ज़्यादा लोगों के थ्रू करवाएगा, लोग गाइड करेगा, देख तुम ऐसा कर लो, मैंने ऑलरेडी किया, प्रॉब्लम हो तो मेरे को बोलना, पहले उसको ट्रेन कर देगा तो ऐसे ऐसे करना है और प्रॉब्लम हो तो बताना। एंड तो मैनेजर सिर्फ काम करवाता है थोड़ा ट्रेनिंग देके, लेकिन लीडर जो है देखता है कर रहा है कि नहीं कर रहा है, क्योंकि केवल बोल देंगे तो ऐसा नहीं कि कर लेगा, बहुत बार बेचारा मिस्टेक करेगा, तो लीडर अवेलेबल रहता है, उसको क्या ज़रूरत है, क्यों नहीं कर पा रहा, क्या उसका विल पावर क्यों कम, किसी ने कुछ बोल दिया क्या। सो लीडर हैज़ टू बी वेरी मच अवेलेबल, तब वो बहुत अच्छे से एफिशिएंटली उनको भी एम्पावर कर सकते हैं। सो लाइक दैट सो मेनी कॉन्सेप्ट्स आर देयर इन भगवद गीता, आई सेड 1 or 2 कॉन्सेप्ट, एनी क्वेश्चंस टिल दिस पॉइंट, बिकॉज बोलना बहुत आसान है, जब जो अप्लाई करेगा उसको बहुत सारे क्वेश्चन। हाँ यस40. So bodily system, I have said about what I mentioned here, that as age increases, you will become physically weak. That everybody has to agree. मैं बोला 50 mentally weak नहीं होता, mentally strong हो सकता है। हाँ pardon? हाँ mandatory है। So what I am saying, physically will be weak. बट देन दैट्स आई एम सेइंग वी शुड इंक्रीज आर मेंटल सर्विसेज। पहले ज़माने में घर की माताएं जो मेरी दादी थी वो पहले खूब फिजिकली हार्ड वर्क की, घर को पूरा संभाली, फिर बहू लोगों को ट्रेन की, समझ रहे हैं। तो अब वो बैठी रहती है लेकिन उसको पूरा दुनिया का ज्ञान है, 70 साल की उम्र में दादी बैठी रहेगी बाहर, कुछ नहीं करना उसको, और उसको पूरा ज्ञान है पूरा दुनिया में जितना भी हमारा बड़ा, हमारे पापा लोग पहले तो बच्चे भी बहुत होते थे, माई पेरेंट्स वे लाइक यू नो, मेरे पापा लोग 6 भाई 5 बहन, क्रिकेट टीम से कम नहीं होता था, समझ रहे। मम्मी लोग भी 7 भाई, मतलब तो दादी बेचारी चूँकि हार्डवर्क की है, खुद सीखी है, फिर बहुओं को सिखाई है, उनको हेल्प की है, अब जाके वो बैठ जाती है, अब लोग भी उससे गाइडेंस लेता है, पूरा गांव का जितना प्रॉब्लम्स होगा बैठे बैठे सॉल्व करती है, और उसका वैल्यू है, फिजिकली कुछ नहीं कर सकती,
वही चीज़ में सिखाया था कि जैसे हमारी एज ग्रो करती है बॉडी वीक हो जाएगी, लेकिन मेंटली आप बहुत बड़ी सेवा कर सकते हैं। बिकॉज आपको पता है बच्चा कैसे कोई नया यूथ ज्वाइन किया, कोई नया बच्चा कंपनी ज्वाइन किया, वो अभी उसको लैक ऑफ मोटिवेशन लग रहा है कुछ, लेकिन आप देखते के साथ समझ जाएँ कि वो मतलब उसको क्या डिफिकल्टी है, आपको चूँकि एक्सपीरियंस है आप उसको मोटिवेट कर सकते। सो दैट्स आई एम सेइंग दैट यस विथ ओल्ड एज we will become physically weak, but we can enhance our services. We can enhance our, like from 20 years, now I cannot do that much physical service which I was doing. But now I am trained almost 1,000 youths. So, all the time I have to just guide them. I have created, suppose, 150 young leaders. And they do most of the thing. They are themselves guiding others. And if they have some problem, they will sometimes call me. But most of the time, they will themselves. And if I am not there also, things will work properly. Because I have made them independent leaders. Does it make sense? And still, if they talk to me, we can make them more better. But, so that is how we should work in our life. Any questions, comments? अच्छा तो यूजुअली सो लेट मी देन फोकस ऑन सम लूप होल्स वेर वी विल गेट स्टक अप. Principles we know. So what are the loopholes? Loopholes is there sometimes because we are human beings. When we see sometimes juniors going ahead of us, really performing well. And okay, I will ask you a question. Suppose you have a team of 20 people whom you are guiding, training, they are doing things under you. And you find one of your junior doing better than you. And he somehow didn't listen to you. He is his own. He is very much, matlab, one junior is a, he listens to us. Hamara sunta hai. Aur phir aage badha to hum bhi bolte hai, aur beta aage jao. Lekin ye jo hai nalayak, ye aage bhi jata aur hamara value bhi nahi deta hai. Iske saath kya karna chahiye? Aap samajh rahe point? Ek ho gaya jo hamara sunta hai. Hamare through aaya, hum usko aage badha rahe. Aage badh raha hai, humko bhi dhanyavaad deta hai, pranam karta hai. Ek humko pranam nahi karta hai. बोलता है आप क्या करेंगे, हम क्या अटल इसके साथ क्या करें. यस सर, दिस इज ये एडमिनिस्ट्रेटिवली रॉन्ग है. वो कंपनी को आगे नहीं बढ़ने देगा. अगर वो कंपनी को आगे बढ़ने देगा, क्योंकि वो वहीं पर ही एडमिनिस्ट्रेटिव वहाँ चेक हो रहा है कि मैं ऐसा करूँ वह करूँ. आई एम वेरी वीक, बट दे आर नॉट सपोज टू बी. व्हाट इज माई वीकनेस? माई वीकनेस विल चेक माई सीनियर्स. माई वीकनेस विल चेक माई सीनियर्स. सपोज द पीपल दे आर चीटिंग वी आर दिस थिंग. तो वो बंदा अपने आप को ज़्यादा समझेगा. दिस इज नॉट ए फिट फॉर द कंपनी बिकॉज एडमिनिस्ट्रेटिव रॉन्ग. माइट बी इज वेरी इंटेलिजेंट इज डूइंग वेल एवरी थिंग. दिस इज माई थिंकिंग. एनीबडी, दिस इज प्रैक्टिकल थिंग विच विल कम एज यू बिकम सीनियर मैनेजर्स. इट्स नॉट फॉर न्यू पीपल. दिस इज अ क्वेश्चन रेलिवेंट टू लाइक आई हैव ट्रेंड सपोज 1,000 यूथ्स. आई हैव आइडिया बिकॉज वी हैव ट्रेंड 3-4 लेयर्स ऑफ. Now I have 4-5 layers of people working in it. First layer, second layer, third, fourth. So when you become second, third layer, then you see this problem. Because new joinee will not have guts to, he will feel that he'll be fired out. But one who has established himself in the company, he's contributing a lot. Company is earning crores of the profit through him. He's like third year layer, first layer, second layer, third year, you are in fifth layer, or he's fourth layer, and he's third layer. He's a person who is needed in the company. He has his say in the company. So, as per what Mr. Parekh said, that he is not fit for the company, we cannot exactly say because he is contributing for the company. His company is profiting by his hard work. He is really into the company and he is helping company about 1,000 crores of rupees per annum by his contribution. So, what shall we do? Somehow he doesn't match with us. Are you understanding? He is needed in the company.
it's not like it's not needed in the company. He's really contributing in the company. What shall we do? पता नहीं आप लोग क्वेश्चन में समझ में आ रहे हो? नहीं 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 अंडरस्टैंड सर, कैंडिडेट हैज टू बी प्रमोटेड. यस, तो हाउ? बिकॉज़ ही इज डूइंग बेस्ट फॉर द कंपनी, डूइंग इज यस बट ही इज ठीक है दैट द अपर द मैन हिज हियर सब हिज सीनियर्स इज नॉट ओके फ्रॉम हिम बिकॉज़ यू आर हिज सीनियर, यू आर ओनली हिज सीनियर. So he is not okay. So I think he has to be promoted by the management because he is doing. You are his life and soul right now. You are his authority, and you he can be. Is what management? No. He is subordinate to you. You are his reporting authority. He has to report to you. Yeah. And you find that he is productive, but little bit he is not. Little bit now. Not listening our. Yeah. Well, yeah, he is little bit independent thoughtful. Yeah, means. He 90% agrees with you, 10% he has his own plans. आपसे agree करता है ऐसा नहीं, पूरा company का welfare में, लेकिन थोड़ा 10% आप बोलते ऐसे वो ऐसे करते, मतलब. But in such decisions, what might be very intelligent, therefore he is questioning something, not listening to the senior. No, not listening. It's not that not listening for agree. When you are sitting in the company, the senior person will look after a lot of the people, maintain the industry perfectly. But one person is not telling, he is just talking to everybody for that this thing, do something, then he No, he is doing 99%, 1% little bit difference is there. What you are saying, I agree. So most of the time people will think like this, as Prabhuji is thinking, that we will feel little bit angry at him. But that's not a very good attitude. Then it becomes like a bossy attitude. Okay, he's having more better ideas than me. Maybe he can become. Boss has to cooperate with this. Maybe he can become my superior. Maybe I can think this much only. He can think this much. And his ideas are correct also. So if I can work under him, I have no issues because he knows better than me. Like suppose I am teaching to my students Bhagavad Gita. Sometimes some students speak better than me. So I feel privileged to hear from him. Although it's very difficult, but I have to understand. It's not about I get the medal or he get the medal. Company should go ahead. So one of the saying is there. It doesn't. There is no limit to how much an institution or person can progress if it doesn't matter who gets the credit. So many times, are you understand? I will repeat. There is no limit to how much one can achieve. If it doesn't matter who gets the credit, sometimes we become more credit oriented. I am superior, so I should get the medals. But suppose he is better than me, sometimes we can give him the hot seat. Okay, you can manage. And if suppose wrong attitudes are also there, when you give him the hot seat, he'll himself feel this problem. Suppose one of my juniors having wrong attitude. Well, if he is not productive, he is not at all thinking about welfare of company, then it's a different. But he is thinking about welfare of company. He also wants, suppose Bhagavad Gita be propagated, he wants people to be helped. But somehow, he has some wrong attitude. See, he should listen to me and through me he should work, but he is little bit, 90% he follows me, 10%. So then he has talent of being a leader. He is thoughtful. So if I give him the hot seat, then his juniors will purify. Are you understanding the point? वो जो हमको कर रहा है वो उसको जूनियर कर देंगे, लेकिन उसका एटीट्यूड अच्छा है, वो कंपनी को कंट्रीब्यूट करना चाहे, तो उसको स्पेस, अगर बहुत ज़्यादा ख़राब नहीं है तो स्पेस दी जा सकती है. अगर हमसे ऊपर भी स्पेस देनी पड़े तो कोई दिक्कत नहीं, बिकॉज हमसे भी तो टैलेंटेड कोई हो सकता है. ऐसा तो नहीं कि हमसे जूनियर हमसे बढ़िया नहीं हो सकता. अगर मैं एक लिमिटेशन रखता हूँ तो इससे हमारी संस्था को क्या होता है, नुकसान होता है. और बहुत बार हम लोग नहीं अलाउ करते, वो जूनियर को घुस आगे नहीं जाने देते. हमको पता है कि हमसे बढ़िया कर रहे हैं, हमको एक हमारे एक लिमिटेशन है, उसके कारण हम छुपा देते. बट हम ये फ्रीडम देंगे, ठीक है गलती करेगा तो फिर तो है ही दुनिया में लोग उसको ठीक करने के लिए, ऐसा तोड़ने के लिए. लेकिन उस पर नहीं, स्पेस है, हमसे भी अच्छा टैलेंट है. हो सकता है हमारी थिंकिंग कारण. आई एम जस्ट टेलिंग यू दैट समटाइम वी हैव टू ब्रॉडन आवर कंसेप्ट एज अ लीडर, देन इट कैन रियली ब्रिंग. इफ यू हैव दिस सॉर्ट ऑफ एटीट्यूड्स, कंपनी कैन गो टू ग्रेट हाइट्स. Are you understanding the point? So for this we have to enhance our consciousness also by inner fulfillment, by meditation, by
रीडिंग भगवत गीता, वी हैव टू ऑल्सो सी नॉट आवर जस्ट आवर फोकस वेदर ही इज प्लीजिंग टू मी ओनली और नॉट. इफ ही इज प्लीजिंग टू द कंपनी, सेम कंसेप्ट इज टोल्ड इन भगवद गीता, द गोपीज आर कंसिडर्ड द हाइएस्ट बिकॉज वंस राधा रानी नारद मुनि आस्क्ड लॉर्ड कृष्णा कि सबसे बड़े भक्त कौन है आपके, तो बोले वृंदावन की गोपियाँ. तो वो लोग गोपी लोग सबसे बड़ी भक्त हैं, उनको तो गीता भी सही से नहीं आती, वो तो गंवार लोग हैं. बोले ठीक है तुम एक काम करो, तुम जाओ दुनिया में बोलो मेरा सर दुख रहा है, कृष्ण भगवान का क्या दुख रहा है, सर दुख रहा है, जाके अनाउंस कर दो और बोलो कोई अगर भक्त चरण की धूली दे देगा तो ठीक हो जाएगा. तो सबके पास पहुँचे, बड़े बड़े ब्रह्मा जी शिव जी के पास, भाई भगवान के कृष्ण का सर दुख रहा है थोड़ा कोई चरण की धूली दे, कोई देने के लिए रेडी नहीं, बोले पागल है क्या मर जाएंगे यार, भगवान को चरण का धूली, भगवान की परछाई में पाँव लगता है तो पाप लगता है, चरण की धूली देंगे तो नरक जाना पड़ेगा, कोई नहीं. फिर वृंदावन पहुँचे गोपियों के पास, बोले कृष्ण का सर दुख रहा है, बोले क्या भगवान का सर दुख रहा है क्या कर सकते हैं, बोले चरण की धूली देनी पड़ेगी, बोले एकदम देते हैं. वो लोग पानी में कूदी यमुना में, पूरा बाहर बालू उलू एक पैकेट पूरा पैक कर दिया. बोले पागल हो क्या, बोले एक पैकेट और पैक कर दे क्या, बोले नहीं जरूरत नहीं है, लेकिन तुम ये बताओ तुम लोग नरक जाओगी चरण का धूली दोगी, बोले कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर हमको नरक भी जाना पड़े बट हमारे नरक जाने से अगर भगवान का एक सेकंड के लिए भी सरदर्द ठीक हो सकता तो हम नरक जाने के लिए भी. सो दिस इज एटीट्यूड विच भगवद्गीता इज टीचिंग a devotee should have for God. Similarly, when we are working in our profile, then this is the attitude we should have for company. कि मेरे company को आगे जाने के लिए अगर मेरे से भी कोई अच्छा बढ़िया कर रहा है, मेरे ego को बहुत चटनी होगी, मैं junior में से ऊपर पहुँच जाए तो ego को क्या होता है, ये ego ऐसी चीज़ है. एक लड़का college से pass out हुआ, उसके मुंबई में job लग गई, company was paying about, ये 15 साल पहले की बात है, 8-10-15 साल पहले, तो कंपनी वॉज पेइंग डिसेंट अमाउंट, सपोज उस समय के लिए 40,000 दे रहा था, 50,000. अब उसका जूनियर नेक्स्ट ईयर सेम कंपनी में आ गया, फिर से हायर किया होगा, 3 साल में जूनियर और अच्छा परफॉर्म, मतलब बहुत अच्छा हार्ड वर्किंग था, बहुत टैलेंटेड था, तो इससे ऊपर चला गया, ये हायरार्की में मान लीजिए 3rd पोजिशन पर, तो वो एक लेवल ऊपर चला गया. इसके ईगो को इतना हर्ट हुआ ये कंपनी छोड़ दिया कि मैं 2008 बैच का हूँ, 2009 बैच का है, ये मेरे से सीनियर कैसे हो सकता है, मैं इसका एक सीनियर हूँ, मेरे से सीनियर, उसने कंपनी छोड़ दी. सो आई एम सेइंग हाउ ह्यूमन ईगो इज वेरी स्ट्रॉन्ग. सो इफ यू कैन वर्क अपॉन दिस थिंग दैट कैन लीड टू लॉट ऑफ यू नो अ वेरी हाई डायमेंशनल ग्रोथ, बिकॉज दीज आर ब्लॉकेजेस विच डेंट अलाउ अस टू अंडरस्टैंडिंग माई पॉइंट. सो इट वेरी डिफिकल्ट टू overcome these blockages, but if we can, a new dimensional of, like Abdul Kalam Azad, he was a very good lead. Once his junior was working under him, he was busy in a project, somehow deadline was there, and then it has to be completed, work was not done, it will take at least evening late, 10 o'clock, 11 o'clock, but somehow he saw that that person was a little worried. And he got to know that that day was his anniversary. And he was repeatedly getting calls from his, and he promised them that I'll take you for shopping, etc. So he could not go because he was committed to his work. But Abdul Kalam went to the house of this person at evening 7:30. He met the wife and said, I am the secretary of your husband. I am his secretary, your secretary, I'm actually his subordinate. And he is a little busy, so he has sent me to help you in shopping and for dinner. So wife was happy, she wanted to do shopping. He paid from his own personal account. He had a shopping, children, everything, and also gave them dinner. And night he reached at 12:30. That person, because his deadline was there, and he was really sorry with his wife that please forgive me, today was anniversary, I could not come. And they were so joyful. अरे बट यू सेंड दैट पर्सन योर स्टाफ और सेक्रेटरी, वी डोंट नो योर नॉकर, ही वाज टेलिंग ही इज योर नौकर. कौन सा नौकर, मेरा तो कोई नौकर नहीं है भाई. बोले भाई आए थे. बोले कौन आए थे. बोले भाई वो बड़े बड़े बाल थे. बट बड़े बड़े बाल कौन हो गया, मेरा कौन सा नौकर है भाई, मेरा कौन सा सेक्रेटरी है, वो समझ में नहीं आ रहा है. बोले नहीं वो बड़े बड़े बाल थे, ऐसे ऐसे मरा नहीं थे, ऐसे बहुत अच्छे इंग्लिश भी बोलते थे, बहुत स्वीटली बोलते थे, बहुत अच्छे से हम लोग कह ले रहे थे.
तो बोला अच्छा, उन्हें फोटो मोबाइल दिखाया, ये थे क्या? बोला हाँ यही तो थे। अरे पगली, ये मेरे बॉस है। सो ही वॉज सो मेल्टेड। सो अभी बताइए, उसका हार्ट अगर ऐसा मेल्ट हो गया तो कंपनी छोड़ सकता है क्या? या कंपनी को अपना लाइफ से ज़्यादा, मतलब ही विल गिव हिज हिमसेल्फ द बेस्ट फॉर हिज कंपनी। सो दैट्स आई एम सेइंग दैट वी डोंट, वी हैव टू इंक्रीज द विल ऑफ पीपल। मोस्ट ऑफ टाइम वी आर जस्ट फोकसिंग ऑन स्किल्स, बट हैव टू ऑल्सो ब्रिंग द विल ऑफ पीपल, विच कम्स बाई इन्वेस्टमेंट, विच कम बाई जेन्युइनली थिंकिंग ऑफ दैट पर्सन्स वेलफेयर। कि भाई बेटा तुम ये सीख लेगा, तेरे लिए बहुत अच्छा। आफ्टर दैट वी गिव स्पेस ऑल्सो। फोर्स तो किसी को नहीं कर सकते भाई, उसका फ्री विल है, हम उसको फोर्स नहीं, लेकिन हम लोग इंस्पायर कर सकते हैं उसका। वी शुड ऑलवेज बी नॉट ओनली जस्ट बॉस, वी शुड बी सर्वेंट ऑफ दैट पर्सन। समटाइम उसको डांटना पड़ता है, लेकिन उसके भले के लिए, कि देखो तुम नहीं करेगा तुमको निकाल देगा, जो भी है। बट ऑलवेज दैट शुड बी इन द मूड ऑफ हाउ आई कैन हेल्प दिस पर्सन टू बेटर बिकम अ बेटर पर्सन। ठीक, आज मेरे कंपनी में है, कल चला भी गया तो एक अच्छा आदमी बना तो कहीं और प्रोडक्टिव होगा, लेकिन मेरे साथ जब तक इंटरेक्ट किया, आई ट्राई टू मेक हिम बेटर एंड बेटर एंड बेटर। लेकिन आजकल के प्रॉब्लम क्या है ना प्रभु जी, आप जो बता रहे हैं सही है। और जो हम लोग अपने जूनियर को ट्रेंड करते हैं, तो ये सोच के ट्रेंड करते हैं कि भाई वो स्किल्ड भी आएगा, सब कुछ आएगा, लेकिन कंपनी बेनिफिट के लिए वो कंपनी को कुछ दे के जाए। लेकिन यहाँ पे थिंकिंग अब ऐसा हो गया कि आप कंपनी को देने के पहले वो पानी को। तो देखिए, हम लोग को हमको मूर्ख भी नहीं होना है, हमको स्मार्ट भी होना है। सीधे आइडियल प्रिंसिपल्स गिवन इन भगवद गीता। लेकिन मूर्खों के साथ, मतलब जो एक्सप्लॉइट करना है, उसे वैसे ही डील करना पड़ेगा। सबको आपको सेम लविंग केयर नहीं दे सकते। जो चोरी के लिए आया, उसको वैसा ही डील करना पड़ता है, समझे? तो इसीलिए मैनेजर लीडर को स्मार्ट भी होना पड़े। लेकिन 90% तो यहाँ पे वैसे ही है। नहीं देखिए, अभी चूंकि भारत में पहले नहीं, उसमें एक्चुअली दो रीजन हो सकते हैं। एक तो क्या, वो प्रोसेस ही हो गया कि ऐसा हो गया ही होगा। दूसरा ये है कि हम लोग वैसा ट्रेंड नहीं कर पा रहे हैं वो हमारे साथ हो। नहीं, इसका पीछे का बेसिक समझिए। पहले ज़माने में गुरुकुल ट्रेनिंग थी, गुरु इतने सुंदर बिहेव करते थे, उससे कुछ पैसे नहीं लेते थे, पूरा कल्चर था सेवा भाव का। अब पूरा इंडस्ट्री हमारी कमर्शलाइज हो गई, एक्सप्लॉयटेटिव हो गई। पहले लोग बिजनेस करते सेवा के रूप से, पहले स्कूल्स के चार्जेस नहीं थे, सब वैद्य फ्री में ट्रीटमेंट करते थे। तो पहले की सभ्यता में सब कुछ सेवा था। आज हम लोग सेवा के रूप में करने का प्रयास करें, हाँ, तो जब सेवा के रूप में करते हैं तो वैदिक कंसेप्ट अभी पूरा उलट गया। तो जब आप चीज़ों को विकृति रूप में, तो तुरंत एकाएक आप उम्मीद करोगे वैसा आ जाए तो नहीं आएगा, लेकिन समवेयर वी हैव टू बिगिन। बिकॉज अभी जो सिस्टम हो गया है, इट्स लाइक किसी पे ट्रस्ट नहीं कर सकते। वो बस नोचना चाहता है, वो बस नोचना चाहता है कंपनी से कितना फ़ायदा उठ जाए मेरे को, बस नोचो भागो, समझ रहे हैं? नोचो और भागो, सीखना बहुत ज़रूरी है। लेकिन अगर वो ऐसा करेगा, वो कब तक करेगा? कौन? वो आदमी जो सीनियर की जूनियर, जूनियर जो, वो एक तो लिमिट तो आएगा, ठीक है, हमको नोच लिया, कंपनी को नोच लिया, यहाँ से भाग गया। लेकिन जब नेक्स्ट जगह पे जा रहा है, तो उसका तो वैसे ही रहेगा सिस्टम। फिर वहाँ पे भी वही रहेगा कि नोचो, जब तक यहाँ थोड़ा सा 10% नोचा, वहाँ 20% नोचेगा, लास्ट में तो कहीं ना कहीं तो फुलफिलमेंट नहीं मिलता ऐसी लाइफ में। इसके कारण स्ट्रेस हो रही है लाइफ में, इसके कारण स्ट्रेस हो रही है। उसको ठीक करने का क्या है? तो वही बता रहा हूँ कि हम लोग जी तो वही है। मैं एग्जैक्टली समझा रहा हूँ आपको यही पॉइंट, कि जूनियर को भी अपने लाइफ में सही एटीट्यूड रखना पड़ेगा। कि भाई मैं अगर सब लोग ही जूनियर हैं हम लोग। नहीं नहीं, मेरा कहने का मतलब डिफरेंट है। हाँ ओके। मेरे यहाँ जो लड़के लोग हैं वो मतलब 2 साल से ज़्यादा रहते नहीं हैं प्रभु जी। 5-6 साल में क्या? 5 साल क्या, एक डेढ़ साल के बाद उन्होंने ट्रेन हुआ। नहीं, हम लोग तो क्या है, नहीं हम लोग तो अपना कहानी सुना रहे हैं, लेकिन हर जगह यही कहानी है। एक बात बताइए कि आप अपना स्वार्थ देख रहे हैं, वो हम में रुकता नहीं है, आपने अपना सेल्फिशनेस देखा, पर आपने आप तो है 12-16 साल से है ना यहाँ पे। आप यही बात मत करिए, आप व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द जूनियर्स, इफ आई एम रॉन्ग प्लीज, ये हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, आई एम आल्सो प्रेजेंट इन माय ओपिनियन। मेरा करेक्ट कहना ये, मैं बोल रहा हूँ कि एक वो इंजीनियर लड़का है, 5-6 साल से वहाँ पर यहाँ पर काम कर रहा है, आपके पास में काम कर, ही इज आल्सो थिंकिंग मैं बीटेक किया हूँ, इतना पढ़ा हूँ,
what type of family he has then when se loan leke padha hai kaise leke padha to he will go definitely for the better future no future doubt future ke liye jayega to dusri jagah jana hi padega usko yes this is my better future ke liye wo jayega lekin actually kya hota hai ki limitation hota hai aap kisi ko bhi fulfill नहीं कर सकते वो तो कोई नहीं, नहीं कर सकते उसके लिए हम लोग ट्राई करते हैं ऐसे जैसे बता रहे हैं प्रभु जी के लीडर हम लोग ट्राई करते हैं कि उसका एट पार वहाँ तक नहीं तो लेकिन कम से कम वहाँ तक उसको पहुँचाए अब उसका हम अपना बढ़ाते जा रहे हैं उसके बाद भी अगर उसका एक्सपेक्टेशन बढ़ते जाएगा तो आप कितना कर देखिए उसका सॉल्यूशन बता रहा हूँ मैं आपको हाँ आपका क्वेश्चन समझ में आ गया मेरे को हम लोग भी बहुत सारे बच्चों को ट्रेन करते समझ रहे हैं बहुत सारे लोग हम लोग 10-10 साल ट्रेन करते हैं अपने साथ रख के उसका लाइफ में घुस के समझ रहे हैं फिर भी कभी कभी कोई बच्चा हमारे अगेंस्ट हो जाता है हम ही को गाली देने लगता है कि इन्होंने मेरा जीवन बर्बाद कर दिया समझ रहे हैं कि कोई भी जगह पे कुछ भी करेंगे देयर विल बी सम पीपल विल अप्रिशिएट यू सम पीपल तो ये चीज़ याद रखिएगा मेरे को एक बार मेरे गुरु जी ने बताया था कि कभी को बोलते प्रभु जी हम किसी का अच्छा करें फिर भी हमारा बुरा करें तो बताया देखिए आप वी एक्सपेक्ट कि अच्छा करने वाले साथ अच्छा ही होता है हम अच्छा करेंगे तो हमारे साथ भी अच्छा होगा ये वैदिक प्रिंसिपल है गीता का प्रिंसिपल है 6.14 भगवता कृष्णा इज सेइंग नहीं कल्याण कृत कश्चित ता दुर्गतिम गच्छति नहीं कल्याण कृत कश्चित हे अर्जुन जो अच्छा करेगा ता दुर्गतिम गच्छति उसकी बुरा कभी नहीं उसकी दुर्गति कभी नहीं होगी तो अब ये कंसेप्ट कैसे सॉल्व होता है हमने उस बच्चे का अच्छा किया तो हमको धोखा देकर चला गया 3 साल ट्रेनिंग लिया उसको अब हम मैनेजर बनाने वाले तो उसी से भाग गया कहीं और अब सोच ही रहे थे कि अब ये मेरा पूरा लोड ले लेगा 3 साल में जस्ट डेलीगेट करने वाला था वो बोला पर हम जा रहे हैं हमको उधर 50,000 मिल रहा है अरे यार तुमको 3 साल में इतना ब्लड बहाया तो फ़ायदा क्या होगा जब आप प्रिंसिपल फॉलो करते तो हो सकता है उससे आपको रिस्पॉन्स नहीं मिले वो लड़का आपको धोखा दिया लेकिन कोई और लड़का जिस पर आप नहीं भी रिस्पॉन्स दिए वो आपको अच्छा आपको कोई मिल जाएगा जो आप उतना नहीं भी इन्वेस्ट करेंगे वैसा लड़का मिल जाएगा समझ रहा हूँ लेकिन आपको समझ आपका जो प्रभु जी वो है ना रवि था वेरी गुड बहुत अच्छा था जब उसको यहाँ पे हमने उसका अच्छा इंक्रीमेंट मैनेजर लेवल तक बना दिया सब कुछ कर दिया उसके बाद भी वो बोला एक रोड लगा सर हमको जाना ही जाना है मान के वो कुछ कर्नाटक में गया तो क्या तो ना एक्चुअली क्या है ना सर जो प्रभु जी बता रहे थे ना ऊपर में जो बता रहे थे उसमें एक वो भी चीज रीजन है तो वो तो सिर्फ आप देख रहे हैं रवि को लेकिन रवि के अंदर में क्या चीज था वो तो हम लोग देखे नहीं अभी क्या बताया एज ए लीडर आपको उसका उसका पर्सनल लाइफ के बारे में आपको मालूम होना चाहिए हो सकता है मे बी वो अपने फैमिली के कारण अपने उसके कारण जो है उसको प्रेशर आ रहा हो तो उसमें चला गया उसकी जब शादी हुई थी अभी उसकी क्या था नहीं शादी है इज हैप्पी यहाँ फैमिली वाली बहुत अच्छी हैप्पी था क्वार्टर वार्टर सब मिल गया था जनरली क्वार्टर का यहाँ प्रॉब्लम रहता है लेकिन शादी होने के बाद उसको क्वार्टर में सब कुछ मिल गया था हमारे साथ भी एक लड़का था जब डिस्कशन कर रहे हैं बता रहे हैं उसको भी हम लोग ऐसे ही ट्रेंड किया सब कुछ किया तो चला गया तो बाद में मालूम चला कि हम भाई उसको 3-3 बार स्पेशल दिया सब कुछ दिया तो क्यों गया तो उसकी जो वाइफ थी वो बोलती थी ये जंगल में हमको रहना नहीं है फैमिली लाइफ अच्छा था सब कुछ था लेकिन उसको वही बोल रही है कि नहीं हमको यहाँ जंगल में रहना नहीं है तो क्या करेगा देखिए जान गए तो हमको खराब नहीं लगा भाई ठीक है अपने भविष्य के लिए गया मेरा भविष्य ऐसा जगह पे फंसा हुआ है ना इधर का है ना उधर का है तो हमको छोड़ के गया लाइफ में बहुत कुछ चीजें होती है देखिए आप ही के लाइफ में आप देखेंगे गीता के माध्यम से कैसे सॉल्व हो सकता है गीता के माध्यम से हम समझते हैं कि देखिए देयर आर मेनी फैक्टर्स ऑफ एक्शन दे भगवत 18.14 में भगवान बताते हैं दे आर 5 फैक्टर्स ऑफ एक्शन जैसे कोई लड़का बोल रहा था कि अभी जस्ट मैं सुबह मॉर्निंग में मंगला आरती कर रहा था फिर उसके बाद कोई यहीं का जूनियर था मेरा नाम नहीं याद आ रहा है सो ही मेट मी एंड सेड प्रभु जी फर्स्ट इम्प्रेशन लास्ट इम्प्रेशन होता है क्या फर्स्ट इम्प्रेशन ही लास्ट इम्प्रेशन होता है क्या मतलब नहीं गीता तो ऐसा नहीं सिखाती गीता सिखाती है लाइफ इज़ अ प्रोसेस नॉट अ प्रोडक्ट हमने गलती कर भी दी लेकिन हम अच्छा इम्प्रूव करते रहेंगे तो दूसरे आदमी कभी तो हार्ट मेल्ट होगा तो उसका कहना था नहीं मेरे को लगता है कि मेरे बारे में अगर किसी ने जून सीनियर को गलत बोल दिया मैं सुधरना भी चाह रहा हूँ तो शायद मैं बोला ऐसा नहीं ऐसा अगर आप कंटिन्यूसली इम्प्रूव करो हो सकता है उसके मन में आ भी क्या तुम खराब लड़का है लेकिन आप कंटिन्यूसली इम्प्रूव करो तो वो भी तो आदमी है भाई हो सकता है थोड़ा डिफिकल्ट हो सकता है नहीं भी पिघले क्योंकि इसमें केवल ये नहीं कि आपके एंडेवर से रिजल्ट आया कोई सा पिछले जन्म का आपका कुछ रिएक्शन था
आपने किसी को धोखा दिया ऑफिस में नहीं, तो हो सकता आप इधर पूरा मेहनत कर ले फिर भी वो नहीं आपका बॉस माने, बिकॉज आपको रिएक्शन आया। तो इसलिए इस दुनिया में बहुत सारी फैक्टर्स हैं, इसलिए हमको क्या करना चाहिए, वी शुड बी सेटिस्फाइड इन डूइंग द गुड इटसेल्फ। नेकी करो और कि मेरे को अच्छा कर, मैं आप मेरे को अच्छा, बिकॉज देखिए कुछ हो नहीं हो, आपका यहाँ पर रिजल्ट आया नहीं आया, एक ऊपर में भी अकाउंट, एक ऊपर में भी अकाउंट अच्छा बनता है, क्योंकि प्रेजेंट को ही देखेंगे तो कुछ आंसर नहीं मिलेंगे, कुछ कुछ चीज़ें पागल हो जाएंगे, वो हम बताएंगे, उसका रीजन क्या है ना वो हम बता पाएंगे। ये जो बता रहे हैं वो क्या है कि हम लोग के एज के जो है, मतलब हम लोग के वो तो इस चीज़ को समझ रहे हैं, लेकिन अभी जो नीचे वाले जो है ना वो क्या हो गया, इस चीज़ से दूर होते जा रहे हैं। नहीं तो इसीलिए फाउंडेशन हमको स्ट्रांग देना, फाउंडेशन अपनी, हम लोग आज बच्चों से किनार हो गए बिल्कुल। ये क्या है ना, ये तो संस्कार हमारे घर में हमारे बुजुर्ग ने हमको दिया है कि भाई हमको ऐसे रहना है, कहीं भी आप काम करते हो तो उसके साथ ऑनेस्ट बन के रहना है। लेकिन अभी जो सेकंड जो जनरेशन, अभी तो ये सिखाया नहीं जा रहा है, उसको उल्टा ही सिखाया जा रहा है। उसको तो हम लोग बोलते हैं कि भैया तो देखो ज्यादा मिल रहा है बाबू, एक साल नौकरी कर लिया तो घर से प्रेशर आता है कि अरे तुम वहाँ क्या कर रहे हैं, पहले सैलरी नहीं बढ़ रहा है, प्रमोशन नहीं हो रहा है, तुम और ट्राई करो, उसको प्रेशर दिया जाता है तो क्या करेगा। लेकिन हम लोग को ऐसा प्रेशर नहीं दिया गया, हम लोग को ये, हम लोग के पिताजी ने क्या सिखाया, लॉयल से काम करो और वहाँ पे थोड़ा हम जाना चाहिए आदमी को करना। देखिए हमने अपने बच्चों को जब ट्रेन करते हैं हम सिखाते, देखो जीवन में दो चीज़ इंपॉर्टेंट, पढ़ाई लिखाई तो कोई भी कर ले, कोई बहुत बड़ी चीज़, और ऐसा नहीं पढ़ लिख के ज़्यादा पैसा कमाते। मेरे पिताजी नाइन्थ फेल, मेरे पिताजी लोग पाँच भाई, छः एक बड़े भाई थे मर गए थे, तो पाँच भाई थे वो लोग, जब मैंने देखा तो मेरे पिताजी बोलते नाइन्थ फेल। अब हमको समझ नाइन्थ फेल क्या होता है, उन लोगों का कुछ कंसेप्ट है नाइन्थ फेल एट फेल ऐसे बोलते थे, अब क्या बोलते हैं समझ में नहीं, तो वो पढ़े लिखे नहीं समझ रहे, ताऊ जी भी नहीं पढ़े लिखे, चार पांच में से चार लोग का विकेट डाउन, वो लोग पढ़े लिखे नहीं, सब दुकान चलाए। और मेरे एक ताऊ जी थे रामजी ताऊ जी, वो कलकत्ता यूनिवर्सिटी 1971 में वहाँ मतलब ग्रेजुएशन करके, मतलब एक समय देखा जाए तो आज के IIT के लेवल समझ लीजिए, बहुत हाई लो 1971 में ग्रेजुएशन करना, उस समय कोई नहीं जाता था कलकत्ता पढ़ने के। तो पांच भाई लोग जो हमारे हैं पापा लोग समझ रहे हैं, पांचों लोग मेरे पिताजी लोग लाख दो लाख रुपए महीने का आराम से कमाते समझ रहे हैं, ताऊ जी भी सब। वो जो तीन नंबर ताऊ जी है जो कलकत्ता है उन्हीं को बस पैसे का प्रॉब्लम होता है, वो कमा ही नहीं पाते, जबकि सबसे ज़्यादा कौन है, तो योर एडुकेशन डजंट डिसाइड योर नेसेसरली। सर पढ़ने से इंटेलिजेंसी आती है, आई डोंट एग्री, इंटेलिजेंस इज बाय बर्थ एंड इट्स नॉट दैट बाय इंटेलिजेंस इज प्रोपोर्शनल टू हाउ मच यू लर्न, दैट्स अनदर फैक्ट। माई ताऊ जी इज वेरी इंटेलिजेंट, तीन नंबर ताऊ जी, मेरा एडमिशन वही स्कूल में करा, वही ने मेरे को इंस्पायर किया IIT करने। लेकिन इंटेलिजेंट बहुत है, लेकिन कभी कभी आपका कर्मा ऐसा होता है आप इंटेलिजेंट बैठे हैं लेकिन आपका नहीं होता। सर जयपुर महाराजा जो थे वो पढ़े लिखे नहीं थे, सिर्फ सही लिखना जानते थे, ये दिखाया गया था, और जयपुर उसने बताया। तो देखिए यू कैन सी फॉर योरसेल्फ, जयपुर उसने बताया और बेस्ट सिटी बताया, एक रोड में से कहीं चले जाओ क्लोज कहीं पर क्लोज रोड नहीं मिलेगी आपको, एकदम परफेक्ट सिटी। तो प्रिंसिपल विच वी हैव टू अंडरस्टैंड इन लाइफ, वी हैव टू अंडरस्टैंड इन लाइफ दैट यू विल नॉट ऑलवेज गेट द यू नो द डायरेक्ट रिजल्ट ऑफ आवर वर्क, इफ यू एक्सपेक्ट दैट वी विल बी फ्रस्ट्रेटेड। So sometime we have to do our part. कि this is right, let me do. So I train my student principals. कि देखो आपको दो चीज़ जीवन सफल होना, दो चीज़ करो, hard work and honesty. बाकी जो honesty, बाकी अपने आप आ जाए। उसके बाद third चीज़ जो है वो आप देखो। नहीं मतलब मैं धोखा नहीं दूंगा, बहुत सारी चीजें एग्जैक्टली हम लोग के पिताजी लोग यही ट्रेनिंग दिया, और वो लोग मेरे पिताजी दुकान चलाते थे कपड़े का समझ रहे, लेकिन ऑनेस्ट थे। एक हम लोग पिताजी को डांटते थे, देखिए वो, देखिए वो एक तो अंकल है वो देखिए कमा रहे कितना, 100 रुपये का साड़ी लगे 300 बेच रहे, देखिए वो कितना एंजॉय कर रहे, और आप ला के एकदम परेशान है कि 100 रुपये हमें 130 ऊपर बेचेंगे नहीं। अरे लेकिन मेरे पिताजी धीरे धीरे उनका कस्टमर बन जाता है, क्योंकि एक आदमी उनसे लेगा दो लेगा, धीरे धीरे जानते ये आदमी चीटिंग नहीं करेगा, तो मेरे पिताजी को टेंशन ही नहीं है।
लेकिन देखिए लॉन्ग टर्म में आपको देखना पड़ेगा। पहले जमाने में अभी मान लीजिए मेरे बहुत सारे, मैं तो पूरा बिहार झारखंड सब यहाँ प्रीचिंग करता, यू कैन नॉट गेट ट्रस्ट बाई दिस। पहले के लोग ज़्यादा कंफर्टेबल रहते थे, कमाता था 5,000, मालिक उसको 5,000 दे, लेकिन जीवन भर उस मालिक के अंदर काम, जब भी कुछ क्राइसिस आएगा कुछ उसको इंश्योरेंस कराने की जरूरत नहीं, 5,00,000 रुपये ऑपरेशन का लगता मालिक पूरा देता है कि तुम मेरे अंदर काम किया हम देंगे, तुम मेरा आदमी, अपने बेटे की तरह ट्रीट करता है। आज उसके पास क्या इंश्योरेंस रहता है, पहले के ज़माने में जीवन भर उसका बेटा भी उसके यहाँ काम करता है, ये काम किया खुद, उसको जॉब का कोई दिक्कत ही नहीं, लॉयल्टी है उसको, क्या बोलते हैं। तो ये सब सिक्योरिटी कहाँ मिलती है आज। हमने पिताजी के दुकान में देखा, हमारे पापा के बड़े भैया थे चचेरे, बहुत सेठ जी थे, तो उनके दुकान में स्टाफ था 50 साल स्टाफ था, उनका बेटा भी उस दुकान में स्टाफ बना, लेकिन उसको पता था कि वो पैसा कुछ भी दे, जरूरत जितना पड़े वो मिलेगा, कल उसको कुछ फैमिली में बीमारी हो गई कुछ हो गई सेठ जी पूरा देता था, क्योंकि उसको लगता था मेरा आदमी। यहाँ तक उसको अगर कहीं जाना भी हुआ, लाइफ सिक्योर होगी ना सर, बेंगलोर जाना है उस सेठ जी को, सेठ जी को बेंगलोर जाना, सब उसके हाथ में छोड़ के जाता है, तुम देख लो उसको ट्रस्ट है। अभी भी यहाँ पर है, आपसी मैं मुजफ्फरपुर गया था तो एक मेरे स्टूडेंट वहाँ पर एक भक्त है, तो वो उनका मालिक तो विदेश में घूमता रहता है, तो पूरा कंपनी इस पर छोड़ा, तो सैलरी 20,000 ही देता है, लेकिन जो चाहिए मिल जाएगा, उसको पता है, मालिक को फ़ोन करेंगे सर मेरे घर के लिए 3,00,000 चाहिए, बेटी का शादी 8,00,000 दीजिए, दे देगा, बिकॉज वो अपने उसका अपना आदमी मानता है ना, मैं तो देखने में पैसा कम लग रहा है लेकिन उसके पास सब फैसिलिटी। तो ये देखिए, अगर कोई आदमी ज़्यादा हॉपिंग करेगा तो फिर उसको ये फैसिलिटीज़ नहीं मिलती, कहीं पर भी पत्नी है ज़्यादा उछलेगी तो फिर कैसे होगा। हम लोग की माँ 16 साल में शादी हुई, 16 साल में शादी हुई, ये तो यंग मैरिज, इसलिए जल्दी शादी कर देती बच्चों की आजकल, ये लेट मैरिज से बहुत झमेला। तो बच्ची जैसी आई तो सास को माई मानती थी, सास डांट भी दी तो माई माँ डांटी है, मतलब उतना ईगो था नहीं, तो जैसा बोलती थी एडजस्ट कर लेती थी, चुपचाप सेवा करती रही, तो सास अपनी बेटी मानती है उसको। अब क्या हो जाता है कंपनी में भी ऐसा ही, अगर आप बॉस को प्लीज कर लो तो आदमी भाई मूर्ख थोड़ा ना, इतना बड़ा कंपनी चला रहा है, सब लोग आपसे ऊपर वाले, आपको पिताजी अपने बेटे को नहीं चाहेगा क्या, कोई भी आदमी किसी को सपोर्ट करेगा तो उसका दिल तो उस पर आ ही जाएगा कि यार कितना अच्छा लड़का है, डांटे 4 गाली दे उसको, लेकिन है तो अपना मानता है ना। अब ये सब सटल साइंस पता नहीं लोग, अब ये कल मैं जस्ट गुवाहाटी में प्रोग्राम किया तो एक लड़की, मैं क्लास दे रहा था तो देते देते 3 घंटा बीत गया, तो डिस्कस करते तो हमने वैदिक गीता के कुछ कंसेप्ट बताया था मैं, तो लड़की बोले मेरे पति कॉपरेट नहीं करते हैं, बहुत दुखी थी, तो फिर बोलते क्या सॉल्यूशन है, बोजी हम उसको बढ़िया से बढ़िया खाना बना के देते, फिर बोलते कुत्ता ऐसा रोटी बना के दिए, तो मतलब कुछ प्रॉब्लम्स बताए थे अपना, वो उसकी माँ भी थी, तो बोला देखिए हो सकता है केवल ऐसा नहीं कि उसी का प्रॉब्लम, हो सकता है आपका ही प्रॉब्लम, आपको लग रहा है उसका प्रॉब्लम। फिर मैं जब प्रॉब्लम सुन के समझाने लगा कि देखो तुम टैलेंटेड बहुत हो, पढ़ी लिखी है, इंग्लिश जानती है, सब जानती है, ग्रेजुएशन यही है, सास तो अनपढ़, तो वो घर गई तो सोचते अब हम सास से भी ज़्यादा स्मार्ट हैं, अब सास का ईगो को पूरा तोड़ने लगी, वो तो सोच रही मैं सही से काम करूं। अब मान लीजिए वो 2-3 घंटे में काम करती, सास किचन में काम है, वो 1 घंटे में करती, उसको लग रहा मैं ज़्यादा स्मार्ट हूँ, मैंने मिक्सी उक्सी से मशीन के थ्रू अच्छा कर दिया, लेकिन सास का ईगो को हर्ट करी हो कि आप क्या जानते हैं, हम ज़्यादा स्मार्ट, तो अब सासुआ क्या करेगी, छोड़ेगी छोड़ने वो बोलेगी। अब देखिए सास बेचारी बचपन से कुकिंग है तो उसका स्मार्टनेस है कुकिंग, तो उससे तो बढ़िया चपाती बनाएगी बहू से, अब बहू 90% बनाएगी, 100% बनाएगी, अब उसको इशू बना देगी तुम कैसा बनाती, 2 घंटा बचा, वो उस बहू के मन में क्या है, मैं 1 घंटे में काम कर ली 2 घंटा बचाई, वो अपने तरफ से सही है, अब सास अपने तरफ से सही है कि तुम क्या जानती, तुमको जानती नहीं, तुम बुढ़बक है, तुम चपाती बनाना नहीं जानती, एक कोई इंडिया पाकिस्तान मतलब जो भी बनाएगी उसको गलती देगी कितना सॉफ्ट नहीं है, ये नहीं है वो नहीं। अब दोनों अहंकार के लेवल पे झगड़ रहे हैं, अब बैंड बजता है हस्बैंड का, नाम है हस्बैंड समझ रहे उसको दोनों आके पीटता है, पत्नी इधर से टानती है, माँ बोलती है देखो तुम गुलाम हो जाएगा उसका, ये वो बेचारा, अब मान ली पत्नी को मार दिया डांट दिया, तो पत्नी मूर्ख की सोचती है, पत्नी डांट रहा है मतलब उसको फेवर कर रहा है पति, कि उसको अपना मान रहा है,
पति डांट रहा है तो उसके लिए फेवर कर रहा है कि वो अपना मान रहा है, माँ को तो नहीं चिल्ला सकता बेचारा तुम्हारे पास आ रहे मेरी माँ सुन ले मेरे, तो वो बेचारा आप तुमको आप वो अगर उसको सह लेगी उसको आलिंगन कर लेती है, उसको प्रेम से बोलती है ठीक है भाई मैं सुधर जाती हूँ, तो पति फिर इसका हो जाता है। लेकिन आजकल की वो सोचती इनसिक्योर हो जाती कि नहीं मेरा पति मेरा नहीं सुन रहा और फिर झमेला करती है। उसको थोड़ा बुद्धि होना चाहिए, पति मेरे को डांट रहा है मेरे पास आ रहा है इसका मतलब। लेकिन वो अगर थोड़ा सा बुद्धि तो है नहीं आजकल लड़की लोग में, जितना ज़्यादा पढ़ती उतना कम बुद्धि हो जाते हैं लोग, समझ कि अरे उसका कर्तव्य पत्नी का सहना, सहेगी तो आज मेरी माँ सहती थी तो अभी कंट्रोल तो मम्मी का ही चलता है। जब आप प्रेम से अपने पति को जीत लेते हो तो फिर वो जो बोलते हो करता है। तो इस प्रकार से बहुत सारे एस्पेक्ट, अब इसका कोई एंड नहीं है, लेकिन प्रिंसिपल वाइज हम लोग जितना अपना बेस्ट कर सके उतना अच्छा। अब जूनियर का जूनियर जाने भाई, लेकिन हम लोग का तो अपना कर्तव्य बनता है कि हम लोग अपना जितना बेस्ट सर्व कर सके करते। सो वी कैन एंड नी गीता का मे बी मोर अबाउट ह्यूमन डीलिंग्स इवनिंग वाले से। प्रैक्टिकल चीज है ना आप जो बता रहे हैं, तो मतलब ऐसा नहीं है टॉक्सिन सीमेंट का ही प्रॉब्लम है, सब जगह ये प्रॉब्लम है और ये बढ़ते जा रहा है। देखिए फाउंडेशन ही गड़बड़ है। पहले गीता सबको पढ़ाई जाती थी गुरुकुल में, बच्चा गुरुकुल में देखता था गुरु के सरेंडर को कि वो कितना सेल्फलेस काम करता है। अब कहाँ गुरुकुल है, कहाँ वो फाउंडेशन देखता है। अभी मैं फ्लाइट से आ रहा था, देखा अपने आँखों से देखा, फ्लाइट 2 घंटा 3 घंटा डिले हो गई पता नहीं क्यों, तो मैं बैठ के अपना भगवद गीता पढ़ रहा था। मतलब आई ऑलवेज यूज माई टाइम जस्ट रीडिंग थ्रू किंडल, तो मैं देखा सामने एक माता जी मोबाइल में क्या कर रही है, मैसेजेस कर रही है, बगल में उसका हस्बैंड बैठा है, ये इधर मोबाइल में ऐसे लेके कर रही है, वो उधर मोबाइल में ऐसे लेके कर रही है। समझे, दो हस्बैंड वाइफ बैठे, दे आर नॉट टॉकिंग टू ईच अदर, फिथ मोबाइल विथ बगल बगल बैठ के भी वो क्या कर रहे हैं, ये अपना मैसेज करी वो अपना मैसेज, और दो तो बच्चे हैं शायद उन्हीं के बच्चे होंगे, वो घूम रहे मम्मी को खोज रहे हैं, मम्मी है तुम हटो ना। अभी सोचिए वो बच्चा को आज अपना फायदा उठा रही है, वो सोच रही है मैं ज़्यादा अच्छा मोबाइल से मैसेज कर, ठीक है मैं उनको गलत नहीं बोल रहा हूँ उस बच्ची को, लेकिन आपका बच्चा आज आपके पास आ रहा है कि मम्मी, और आप उसको निगलेक्ट करें, कल आपको निगलेक्ट करेगा क्योंकि उसको अभी लव नहीं मिला, हो सकता है फिर वो लड़की का प्रेम खोजेगा, वो लड़की के साथ भाग जाएगा, फिर आप बोलेंगे ऐसा क्यों कर रहा है मेरा बेटा, अरे भाई आप ही ने उसको प्रेम नहीं दिया, तो आपको आइडिया नहीं है कैसे क्या करना चाहिए, आप ज़्यादा एफिशिएंट होने के चक्कर में। अभी जो आप बता रहे हैं प्रभु जी, ये तो प्रॉब्लम तो सबके पास है, लेकिन उसका सॉल्यूशन कौन खोज रहा है? सॉल्यूशन तो हमारे पास है, वी हैव ऑल सॉल्यूशन, लेकिन कोई सुनने के लिए तैयार नहीं है सॉल्यूशन। नहीं देखिए कोई भी चीज़ें चेंजेस आएंगी तो जल्दी नहीं आएंगी। आज मान ली मैं अपने लाइफ को दिया हूँ, हमारे प्लांट का ही बता रहे हैं, आप तो हस्बैंड वाइफ को बोल रहे हैं, हमारे प्लांट में क्या होगा कि मोबाइल, मतलब हम लोग कितना भी चाह रहे हैं कि मोबाइल वर्क प्लेस पे नहीं जाना चाहिए, अगर आप आज मोबाइल बंद कर देते तो कल यहाँ स्ट्राइक हो जाता है मोबाइल, इसीलिए आप लोगों का सोल्यूशन आप लोगों को कंसल्ट करना चाहिए, दैट्स वाई वी नीड गुरु इन लाइफ। नथिंग शुड हैपन 0 and 1, लाइफ इज अ प्रोसेस नॉट अ प्रोडक्ट। प्रॉब्लम विद वर्किंग इन दिस लाइफ स्टाइल ऑफ यू नो एफिशियंसी एट्सेट्रा, वी बिकम लाइक मशीन, नेवर स्टार्ट विद 0 and 1। ओके यू स्टार्ट विद बेबी स्टेप्स कि ठीक है एटलीस्ट ड्यूरिंग वर्क आवर्स फॉर 3 hours मशीन पे हम लोग नहीं यूज करें, मतलब कुछ तो एक, हम ये नहीं बोला 8 घंटा में पूरा बंद, प्रसाद है आप समझ रहे पॉइंट। सो नेवर होप फॉर परफेक्शन, स्टार्ट विद बेबी स्टेप्स। जैसे मेरे पास कुछ बच्चा आता है वो 20 सिगरेट पी रहा है, मैं थोड़ा ना बोलूँगा एक दिन में छोड़ दूँ, मैं उसको बोलता हूँ भाई पहले तो एडुकेट कीजिए। सी मैनी टाइम देर इज लॉट ऑफ सटल थिंग्स हैपनिंग विच वी डोंट सी द रिजल्ट, लेकिन मैं इन बच्चों को ट्रेन किया, बहुत सारे बच्चों तो जब ट्रेन कर तब तो कोई रिजल्ट दिख ही नहीं रहा है, जो बोल रहे फिर भी वही उल्टा कर रहा है। जी सर हमारे मेरी ओपिनियन ये है कुछ हम लोग भी जिम्मेदार हैं, हम हमारे बच्चों को मिशनरी स्कूल में पढ़ा रहे हैं, हम हमारे बच्चों को बढ़िया स्कूल में पढ़ा रहे हैं, वहाँ उनको ट्रेनिंग इस टाइप की ट्रेनिंग दी जाती है, हेलो हेलो डैड हेलो माँ इस टाइप की, घर में आकर के वो वैसे ही माहौल में रहते हैं, वैसे माहौल में, और फिर वो यूनिक फैमिली होगी,
यूनिक फैमिली होकर के वो बड़ी बड़ी बच्चियों का 28-30 साल का 30 साल की शादी होती, जो आप बोल रहे हैं साउथ से एडजस्ट नहीं होते, डाइवर्स होते फिर हैं, ये प्रैक्टिकल है, प्रैक्टिकल है, ये प्रैक्टिकल हो रहा है। तो इसको चेंज करना पड़ेगा हमको, उसको चेंज मैं बता रहा हूँ कैसे हो सकता है। जैसे आपने बोला वो आज की लाइफ में पॉसिबल नहीं है कि पहले बच्चे को छोटी एज में शादी होती, नहीं नहीं इसलिए वो नहीं, वो नहीं करना है, समझती थी वो माँ को साथ को जाके, आज तो वो साथ को जाके माँ क्या समझती, वो तो पूरा एंटी मानती है, तुम इस घर में हो तो मैं भी इस घर में की बहू, दोनों तुम ये माँ को भी ये बोलती है तुम इस घर की बहू हो, सास को बोलती है तो मैं भी इस घर की बहू, मतलब इसका मतलब कि ना सोना निश्चित है एकदम, वो तो बोलती है एक रहेगी, आप रहिए मैं रहूंगी, ना सोना निश्चित है, पति को डायरेक्ट बोलती है देखिए वो रहेगी या मैं रहूंगी, यहाँ तक अभी बच्ची है, मैं अपने स्टूडेंट जिनको मैं ट्रेन किया हूँ, अब बच्ची डिवोटी नहीं थी तो उसने डिवोटी शादी किया, लड़की बोलती है अब छोटा बच्चा हो गया, अब छोटा बच्चा मतलब 24 आवर्स एंगेज, जितने लोग भी बच्चे किए पता होगा भाई छोटा बच्चा मीन्स 24 आवर्स बेचारा, अब क्या हो गया, पहले क्या था घर में 10-10 माताएं होती थी, हर घर में 5-6 लेडीज़ तो होती थी, तो मिलजुल के सब लोग बैलेंस करके बच्चों का ख्याल करते, अब बेचारा मान लीजिए एक फैमिली है मेरा तिरुपति में लड़का रह रहा है अभी उधर पढ़ाता है, एलेवन दिन भर पढ़ा के आता है, अब रात को आता है तो पत्नी बोलती देखिए डे शिफ्ट मेरा हो गया, बचवा को आप ही तो पैदा किए हैं, हम सुबह से लेकर रख देखे हैं, अब रात को कौन देखे, लीजिए अपनी बेटी को या अपने बेटे को, मेरा एक लड़का बेचारा दरभंगा में बैंक में मतलब मैनेजर है, तो वो बेचारा आया रात को, मैं उसे घर गया था प्रोग्राम करने, उसका चेहरा मतलब चेहरा मतलब देख के पता चलता ना फेस इज द इंडेक्स ऑफ माइंड, क्या हालत हो गया तेरा, प्रभु जी 10 दिन से मैं 1 घंटा ही सोया, तो क्या बोल रहा है 10 दिन से 1 घंटा ही सोया, बोले क्या करें प्रभु जी अभी बच्चे उसका बच्चा हुआ तो उसके बाद वाइफ थोड़ा सा वीक हो गई आफ्टर द ऑपरेशन से हुई, तो उसका बैक में थोड़ा वीकनेस आ गया तो वो काम नहीं कर पाया, तो कुकिंग भी इसी को करना पड़ा, समझ रहे, फिर ऑफिस जाता है बेचारा, और समाव क्या हुआ उसके ब्रेस्ट में दूध नहीं आ रहा बच्ची के, तब दूध नहीं आया तो अब उसको बाहर से दूध ला के भी उसको पिलाया, पत्नी बीमार हो रही, तो बेचारा दिन भर खट के आता है, अब बेचारा रात को उसको कहाँ बच्ची को रात जब तक बच्ची नहीं सो सकती बच्चा बाप सो सकता है क्या, बेचारा का जान निकला, तो कंपनी में मैग में बैठे बैठे टेबल में नींद आ गया, तो बॉस बोला क्या हुआ, तो अपना कथा सुनाया, बॉस बोला कोई बात नहीं सो जाओ, कोई बात नहीं तू सो जा, क्या करें बॉस कथा तो सुना दिया, कथा सुना बॉस ऐसा था जो बोला सो जाओ, हाँ बहुत बॉस तो बोले फायर आउट, नो प्रॉब्लम हम लोग नहीं डील कर सकते, तो अभी मैं जस्ट बता रहा हूँ कि इसका, अब तो मैं उस लड़के को बोला जो उस बताया था, बोले अपनी माँ को बुला लो, माँ हेल्प बोलती नहीं, मेरी पत्नी बोलती है माँ के साथ नहीं, माँ आके सेवा करने के लिए रेडी है लेकिन माँ आएगी थोड़ा सा अपना कुछ ओपिनियन भी देगी कि नहीं ऐसा कुकिंग मत करो ऐसा करो, वो हमको नहीं अच्छी, हमको फीडबैक मत दीजिए, हमको फीडबैक नहीं सुनना है, हमको फीडबैक नहीं सुनना है, हाँ नहीं नहीं प्रसाद तुरंत खा लेना है, तो ठीक है मैंने प्रसाद ग्रहण कर लेना, मैं फिर अब जब देखिए ये बच्ची को अभी कल बच्ची जो मिली अभी इतनी पढ़ी लिखी थी वो गुवाहाटी में जो कल प्रोग्राम किया मैं तो इतनी पढ़ी लिखी है टैलेंटेड है सब कुछ बुद्धि है लेकिन बोला तुम गधी है तेरा भेजा में गोबर बैठा तो पढ़ लिख के भी गोबर बैठा है क्योंकि थोड़ा सा विनम्र नहीं हो सकते पति के सामने पति बोलते तू भूतनी है तो बोलो हाँ आपकी भूतनी हूँ तो क्या बोलेगा उसके बाद अरे ठीक है चलो बोले वो तो फिर चुप हमें बोला तुम स्माइल दे दो उसको एक स्माइल दे दो बोले भूतनी बोला आपकी भूतनी तो फिर क्या करे आलिंगन ही करेगा और क्या करे लेकिन वो फिर चेहरा दिखा भूतनी बोला हाँ तो भूतनी से दांत निकाल लेते तो फिर उसका भी ईगो आएगा तो थोड़ा सा बच्चे को यही संस्कार नहीं कैसे विनम्र हो जाते पति के सामने तो अभी बहुत झमेला है सब चीज़ का कोई एंड नहीं है डिस्कशन का लेकिन व्हाट वी कैन से इज दैट लेट अस नॉट लूज फेथ ऑन द कंसेप्ट अगर हम लोग भी फेथ लूज कर जाएंगे पूरा सोसाइटी तो टूट ही चुका है हम लोग ये ब्रिटिशर्स लोग ने बहुत सिस्टमेटिकली ब्रेन वॉश किया सिस्टमेटिकली 300 साल लगा उनका एडुकेशन सिस्टम चेंज करने ये डार्विनिज्म के सब सब जहर घुसाया गया ये तो सही बात है ये डार्विनिज्म के कारण आज बहू सास को रिस्पेक्ट नहीं देती क्योंकि बोल दिया गया हम लोग बानर से आए किससे आए हम लोग पहले क्या थे मंकी थे आज अब सबसे गोत्र पूछा जाए आपका गोत्र क्या है सबसे गोत्र पूछा जाए तो किसी का कश्यप निकलेगा सांडिल्य निकलेगा हाँ निकलेगा कि नहीं
किसी का अच्युत निकलेगा, कोई बोलेगा बानर गोत्र है, वो डार्विन को पकड़ के मारना चाहिए। क्या सिखा दिया सबको कि हम लोग बंदर से हैं, क्या सिखा दिया सबको, और सब हम लोग लिख लिख के मार्क्स भी लिया, मार्क्स लाना था हमको तो रट के, वो नालायक डार्विन कुछ भी लिख के चला गया कि हम लोग किससे आए 10,000 साल पहले होमो सेपियंस आया है, ये वो पत्थर जलाने से आग निकाल दिया, ये हो गया सिविलाइजेशन, सब झूठ है। ये सब रूडियर्ड किपलिंग के फेरी टेल्स को एकदम नहीं नहीं 300 साल ब्रिटिश बताए सर, ये जो पॉलिटिकल स्टंट अभी अपने यहाँ पर, मैं आई एम टॉकिंग नॉट द वर्ल्ड, मैं इंडिया की बात कर रहा हूँ, हम 25 साल इस पोजीशन में, इस एज में हमने जो देखा है, आज मेंटेलिटी और पहले की मेंटेलिटी में रात दिन का फर्क, पूरा डिफरेंस है। और वो फर्क क्या हुआ है, हम जिस वे में पढ़ाया गया, हमको टॉच किया गया है, टीच किया गया, सारे आज भी बोलते थे महान अकबर ये बड़े, जबकि महाराणा प्रताप का नाम ही नहीं है। और वो क्यों था कि सारे के सारे उस टैलेंट के वहाँ पर एजुकेशन मिनिस्टर बने, कोई करीम छागलार, कोई वो छागलार, ये हिस्ट्री है ही नहीं, ये चीटिंग है, ये जो हिस्ट्री हम लोग पढ़ रहे हैं ना, ये हिस्ट्री है ही नहीं। प्रभु जी वही मैं आपको कहना चाह रहा हूँ, जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है वो सबसे ज्यादा डैमेज कोलैप्स हुआ है, तो पीछे 40 साल 45 साल से हुआ है, ज़्यादा डैमेज हुआ है क्योंकि 40 साल, मैं आज की डेट में यहाँ पर इसी पोजिशन को होल्ड करता हूँ, मैं कैसे पढ़ लेता हूँ, लेकिन मैंने वो एजुकेशन सिस्टम जो गवर्नमेंट का था उससे मैं थ्रो हुआ, मेरे को मालूम है उस समय कैसे वहाँ पर पढ़ाई की जाती थी, क्या सब्जेक्ट्स हमको पढ़ाए जाते थे, लेकिन अगर आज की डेट में, आज की परिप्रेक्ष्य में मैं उसको देखूँ तो आज वो एजुकेशन सिस्टम कहीं मिलता ही नहीं है। 40 साल 45 साल पहले तक टीचर्स जो होते थे, गवर्नमेंट टीचर्स, उनको अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी मालूम थी, हमारे ये ऐसे उंगली में रख के स्केल्स हमारा जाता था एकदम सर, तो सर के टाइम में तो और ज्यादा था। अब आज की डेट में आप किसी के हाथ में मार दीजिए, केस कर देगा, देख लीजिए, फंसे जेल में जाना। हम एक वहाँ राजस्थान में चटसाला होया करती है जिसमें गुरु के पढ़ते हैं, वहाँ सिर्फ मैथमेटिक्स पढ़ाते हैं, अगर वो बच्चा थोड़ा सा एक सेकंड में भी स्टडी तब टू दी पहाड़े जो होते थे, पहाड़े बोलते थे 1 से लेकर 100 तक, अगर वो बच्चा कुछ जवाब नहीं दिया तो उसको यहाँ से पकड़ के यूँ उठा लेता था, यहाँ से पकड़ के, और आज पकड़ लो चौकियों तो मार लो। उसका रीज़न क्या है कि आज मैं खाली खर्चा अपना देना है स्कूल, बाकी उसका आने आने का खर्चा हमें देना है, बुक्स का भी खर्चा हमें देना है, मतलब जो स्कूल्स कॉलेजेस जो हैं वो एक बिजनेस, ये कमर्शियलाइजेशन हो गया है, समझ रहे हैं। सबसे पहले उसको चेंज करना है, तो वो कैसे चेंज हो, वो चेंज हो देखिए, अभी आपने ग्रंथ पढ़े हो ना, ग्रंथ में लिखा हुआ है ना, ये कौन सा युग चल रहा है, कलयुग चल रहा है, तो मालूम है कलयुग का अंत क्या है, मालूम है ना, उसी रास्ते तो जाहिर है, इसमें बुरा क्या मानते हैं। लेकिन गुड न्यूज़ आपके लिए, चैतन्य महाप्रभु 500 साल पहले आए हैं, कलयुग 4,32,000 चलेगा, 5,000 साल हो चुके, उसमें बताया गया कि चैतन्य महाप्रभु जब से आए, कलयुग के बहुत खराब डिस्क्रिप्शन दिए भागवतम, समझ रहे हैं, बोला गया है माँ अपने बच्चे का फ्लस खाने लगेगी, ऐसा दिया है बहुत, और हो भी रहा है, लेकिन बोला गया जब चैतन्य महाप्रभु 500 साल पहले आए तो उन्होंने हरिनाम संकीर्तन जो दिया है तब से लेकर 10,000 साल तक गोल्डन युग आएगा जो चालू हो चुका है, अभी जस्ट चालू हो रहा है, अभी देखिए गीता ये सब मोदी उदी काफ़ी प्रोपोगेट करें, और अभी बहुत सारे लोग एक्सेप्ट भी करें गीता, हम मैं देख रहा हूँ कि मैं कम से कम 3,000-4,000 लोगों को गाइड कर रहा हूँ कम्युनिटी को, उनके जीवन में परिवर्तन आए, समझ रहे हैं। तो अभी ये गोल्डन एज ऐसा आएगा, बोला गया ऐसा कि सब लोग भगवान के भक्त हो जाएंगे, सब लोग क्या हो जाएंगे, ये 5,000 साल के बाद, अभी 500 साल बीता है, जब इसकी पीक आएगी 10,000 साल तक, ये उसके बाद फिर घोर कर लुगा है। तो हम लोग फॉर्चुनेटली इस पीरियड में हैं, इफ़ वी टेक टू द राइट थिंग्स देन होल वर्ल्ड में बहुत अभी चेंजेस आ रहे हैं, अभी विदेश के मलेच्च लोग भी गीता पढ़ रहे हैं, ये गोल्डन एज का इफेक्ट्स दिख रहा है। नहीं तो बोला जाता है शास्त्रों के अनुसार कि साधु को भी विदेश नहीं जाना चाहिए,
क्योंकि वहाँ की वाइब्रेशन इतनी गंदी है। मुरारी बापू जी बता रहे थे अपने एक प्रवचन में कि वो हमें यूरोप वूरोप में भी कथा देते तो गंगा जल लेके जाते, क्योंकि जल भी इतना कंटेमिनेटेड होता है। लेकिन इस्कॉन के संस्थापक आचार्य श्री प्रभुपाद जी ये अमेरिका गए करीबन 1965 में, और इन्होंने कोई गंगा जल लेके नहीं गए, और ऐसे ऐसे पापियों के साथ रह के उनका भी जीवन बदल दिया। आज आप अगर मायापुर जाएंगे, यहाँ पर वृंदावन मायापुर, हजारों लोग रसिया चाइना के मिलेंगे, वो जो कि भक्त बन रहे, भक्त बन रहे। तो अभी ये काफ़ी होप हमें तो दिख रहा है, हम प्रचार कर रहे हैं। वो इस्कॉन मंदिर वो मायापुर बोलते हैं क्या? हाँ वृंदावन वाला, हाँ हाँ वृंदावन वाला भी इस्कॉन मंदिर, उसको अंग्रेजों का मंदिर बोलते हैं, उसको बोलते हैं अंग्रेजों का मंदिर वहाँ पर वृंदावन। तो भोजन मंदिर की हिसाब से, अच्छा ठीक है, अब दूसरा टॉपिक, तो आई डोंट वांट टू टॉक, हम दूसरे टॉपिक वहाँ पर जहाँ दूसरा बेटर होगा वहाँ बात करेंगे। अच्छा, तो पॉइंट ये बता रहा हूँ कि मैं काफ़ी पॉजिटिव चेंजेस देख रहा हूँ। पहले तो मैं अपने अंदर चेंजेस देखा, जबकि मैं कभी उम्मीद नहीं किया था। मैं हमारे घर में कुछ भी गीता पढ़ाई होती थी भाग जाता था, हमारे पिताजी भक्त थे, लेकिन मेरे को ये सब चीज़ में इंटरेस्ट नहीं था, बहुत मेरे को इरिटेशन था। मेरे घर में कीर्तन होगा मैं तुरंत भाग जाऊँ अपने दोस्त के यहाँ, वहाँ IIT के तहत पढ़ाई करूँगा। वो सर आप फिर आप इतने भक्त कैसे बन गए गुरु प्रभु जी? तो मेरे को मेरे इरिटेशन का कारण भी था, क्योंकि मैं दिमाग से सोचता था। तो मैं मंदिर जाता था, पिताजी लेके जाते थे, चलो रानी सती मंदिर चलो, फोर्सफुली जा रहे थे उस वक्त, नहीं फोर्सफुल नहीं, अच्छा खुद अच्छा लगता है। छोटे बच्चे में अच्छा, छोटा बच्चा इनोसेंट होता है, सात आठ साल का बच्चा इनोसेंट होता है, उसको घूमना अच्छा लगता है। तो मेरे पिताजी जब तक चार मंदिर जाएंगे तब तक खाना भी नहीं खाएंगे, सुबह नहा धो के चार ठो मंदिर दर्शन लेके, तो संडे को हमको भी ले जाएंगे, बाकी दिन तो मैं स्कूल रहते थे। तो बोलते थे पुजारी का पाँव छू, अरे छूने में हमको खराब नहीं लगता भाई, बड़े हम क्यों नहीं छू, छू भी देते थे। लेकिन एक दिन हमने देखा कि जिस पुजारी का हम पाँव छू रहे वही सिगरेट पी रहा है, अपने आँखों से देखा, वही क्या पी रहा है। ऐसे बहुत सारे केस देखे हमने, तो हमारा माथा थोड़ा ख़राब हो गया, क्योंकि ये सब चीज़ से हमको नहीं लगा, बिकॉज कैरेक्टर ही नहीं तो क्या सुने। इसका मतलब भगवान का मंदिर में रखे भगवान भी उसका बदलाव नहीं कर सकते, उसका भगवान में दम नहीं, हमारा तो एक कंक्लूजन था। और वो लोग पैसा मांगते रहेंगे, जिसे भी मजाओ पैसा दीजिए पैसा दीजिए। तो अगर भगवान का भजन करके भगवान उसको नहीं दे रहे तो उस भगवान का पूजा करके मेरे को मिलेगा क्या? जो भगवान का मंदिर में रहता है समझ रहे, वो भगवान का दिन रात आरती घुमाता, उसको तो मिलता नहीं, तो हमको कहाँ से मिलेगा? तो प्रोफेशनली हो गया सर, तो यही तो नहीं करता है वो नहीं बाद करता। में अब समझ में आया, अब आप जो समझा रहे अब समझ में आया, वो गलत बोल रहा हूँ क्या? तो ये चीज़ उस समय नहीं समझ में आई ना, आप तो बहुत पहुँचे हुए चीज़ें, तो आपको समझ में आ, लेकिन मेरे को उस समय समझ में नहीं आया। मेरे को उस समय लगा यार नौटंकबाजी है, हम नहीं सर, मेरे को इतनी बुद्धि नहीं थी कि ये लोग भक्ति कर ही नहीं रहे, और उस समय तो मुझे नॉलेज नहीं था ऑलरेडी, ये सब जो लिखा हुआ है ना ये तो होना है। तो उस समय ज्ञान नहीं था भाई, यंग स्टूडेंट, राम भी भगवान थे, उनको मालूम था कि सीता का हवन होना ही है, रावण को मरना ही है उनके यहाँ से, लेकिन वो अपना कार्य कर रहे थे। वैसे ही हम लोग का मालूम है कि जैसे बता रहे हैं कि 10,000 साल जो है गोल्डन पीरियड रहेगा, उसके बाद अभी चालू हो रहा है, मैं देख रहा हूँ। राजेश जी बात क्या होती है, हमको सब मालूम है, हम शमशान घाट में जाते हैं तब ये दिमाग में आते थे हमारे साथ में एक दिन ऐसा ही होना है, उसके बाद भी कर रहे हैं। नहीं वैसे वहाँ के वैसे जैसे ही पानी से नहाए भूल जाते हैं, नहीं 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 नहाते ही भूल जाते हैं। देखिए कलयुग की सबसे बड़ी दो जगह पर ब्रिटिशर्स ने पूरा आक्रमण किया तोड़ने के लिए कल्चर को, क्योंकि देखिए वेद को तोड़ दिया उन्होंने, मैक्स मुलर, ये सब लंबी कहानी है, मैं तो ना डिटेल आपको बताना पड़ेगा, अलग सेशन है। उन्होंने मैक्स मुलर ये सब इंग्लिश स्कॉलर्स भेजे, वो आके 12 साल तो संस्कृत सीखे पहले बनारस में, 12 साल आके संस्कृत सीखे, फिर हमारे रामायण महाभारत को पढ़े, और फिर गलती निकालने लगे और उसको कॉन्वेंट स्कूल में डाल दिया। अपने हिसाब से पढ़ाते हम, आप पढ़िए गीता सही से कोई पढ़ेगा उसको फेथ आ जाएगा कि कितनी सही चीज़ है, लेकिन कोई अगर उसको गलती प्रूवे करना है, मान लीजिए कोई आपकी कंपनी में आ जाए टॉप कैम टॉप सिम में, और अगर वो बढ़िया से आके रिसर्च करें तो कंपनी को बढ़िया से ग्लोरीफाई भी कर सकता है, इतना बढ़िया से करते हैं, और वो बेटा छोटी छोटी गलती दिखाने लगे कि देखिए यहाँ पर इन्होंने गलती की, अरे 100 चीज़ अच्छा करे एक छोटा मिस्टेक तो हो ही सकता है मनुष्य भाई, अब वो 100 चीज़ करेगा। तो ये ब्रिटिशर्स लोग ने पूरा क्या किया, इनको कंटेमिनेट किया पहले तो वेदा को,
और शास्त्र जब जलने लगे, मुस्लिम ने भी जलाया, ये लोग ने भी जलाया, इसके बाद इन्होंने क्या किया, ब्राह्मण को करप्ट कर दिया, सबको, राजा राम बहुत सारे लोगों को उन्होंने खरीदा और उनको करप्ट कर करके उनके द्वारा पूरा हमारी संस्कृति तोड़ा गया। तो मैं अपनी एग्जांपल बताया था कि मैं ब्राह्मणों को जब देखा, जब पुजारी लोग, वो लोग को देखा करप्ट है, तो मेरा श्रद्धा कम हो गई। तो मैं नेचुरल सी बात है, मैं साइंस को इतना प्रैक्टिकल देख रहा था, मैं प्रोजेक्टाइल्स पढ़ रहा था, वो सब मेरे को एकदम प्रैक्टिकल लग रहे हैं, मैथ्स में एकदम कॉम्प्लेक्स नंबर सब कुछ मेरे को प्रैक्टिकल एप्लीकेबल लग रहा है, केमिस्ट्री वेमिस्ट्री, और इधर रिलीजन के फील्ड में चीटिंग देख रहा हूँ। ये तो उस समय मेरे को फॉर्चुनेटली समझ में नहीं आता, जो इनको समझ में आ रखा था कि भक्ति करी नहीं, वो मेरे को समझ क्लिक नहीं किया, तो मैं भक्ति खुद ही नहीं जानता था, तो मेरे को कैसे क्लिक कर, तो मैं उससे पुश ऑफ कर दिया और मैं फोकस कर दिया पूरी एनर्जी पढ़ाई लिखाई, और मैं टॉपर हो गया यूनिवर्सिटी का। मैं IIT क्रैक कर लिया, NTSC ओलम्पियाड्स, मैं तीनों ओलम्पियाड्स क्रैक कर लिए, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ, जितना मैं हाइट तक जाना था चल चला गया। फिर मैं BHU गया, उसमें मेरी JEE की रैंक 36 थी उस समय 2002, स्क्रीनिंग और मैं दो एग्ज़ाम होते थे। तो फिर उसके बाद मैं BHU गया, BHU में मैं यूनिवर्सिटी टॉप कर गया, तो सब कुछ ठीक चल रहा था। लेकिन मेरे को समाव लगा, जिस दिन मैं यूनिवर्सिटी टॉप किया मैं बहुत खुश था, नेचुरल सी बात है, फर्स्ट ईयर में 9-10 ब्रांचेस थी, ऑड सेमेस्टर इवन सेमेस्टर, तो मेरा जो 5-6 ब्रांच जिसका मैं जिसको सेम पेपर आएगा, उन 5-6 ब्रांचेस में सबसे टॉप में मैं था, समझ रहे रैंक में, तो बहुत खुशी हुई भाई, कुछ अचीव किया, पढ़ा, रिजल्ट आया तो खुशी होती। तो उस दिन मैं बहुत खुश था, और बहुत लोग मेरे फ्रेंड्स लोग भी कॉन्ग्रेचुलेट कर रहे थे, यार तू टॉप किया, ये क्या, बहुत अच्छा लग रहा था। हमारे BHU में बीच में काशी विश्वनाथ का एक मंदिर है कैंपस के अंदर, बिरला जी ने बना रखा, और एक बाहर में मेन मंदिर है, वो तो अलग है, वो तो फेमस है, वो तो सब लोग आते हैं, लेकिन ये हमारे कैंपस के अंदर भी एक मंदिर था, और उसी के बगल में कैंटीन है बहुत सारी, मतलब तो मैं कोको कोला पी रहा था, दिस इज इन 2003, मैं कोको कोला पी रहा हूँ, मैं बहुत खुश हूँ, मैं अभी तक याद, बहुत खुश हूँ, मैं कोको कोला पी रहा हूँ, चिल्ड खुश हूँ एकदम। तब तक मैं दो फर्स्ट ईयर को देखा, मैं सेकंड ईयर में जा चुका हूँ, मेरा फर्स्ट ईयर का रिजल्ट आया, मैं बहुत खुश हूँ, और दो मैंने किसको देखा, फर्स्ट ईयर आया, मैं समझ गया फर्स्ट ईयर, और सब लोग मेरे को क्या बोल रहे हैं, कॉन्ग्रेचुलेट कॉन्ग्रेचुलेट, लेकिन ये दो लोग नहीं बोल रहे, ये कोको कोला पी रहे मेरे सामने लेकिन बोल नहीं रहे, कैसे बोलेंगे, उनको पता ही नहीं है, कैसे बोलेंगे, फर्स्ट ईयर में आया बेचारा, उसको कैसे पता चलेगा, लेकिन मेरी ऐसी उम्मीद है कि उसको बोलना चाहिए, ऐसी मेरी उम्मीद है उनसे, अब मैं बोलूँगा भी नहीं कि मैं टॉप किया, लेकिन तुमको पता होना चाहिए, अरे तुमको कैसे पता होगा कि वो नया बच्चा है उसको कहाँ, लेकिन तुमको क्यों पता नहीं है, मैं इतना बड़ा काम किया सबको पता होना, ढिंढोरे पीटे जाने चाहिए, समझ रहे हैं, नगाड़ा ले जाके पूरा BHU में सुनाया जाए कौन टॉप किया है, फलाना आदमी ही टॉप किया, लेकिन वो मेरे को बोले नहीं, और मैं उम्मीद कर रहा हूँ बोलेंगे बोलेंगे, तब तक वो लोग कोको कोला, वो दो मिनट में मेरे को लगा दो युग बीत गए, वो निकल गए, और मैं उम्मीद कर रहा बोल दे कॉन्ग्रेचुलेशन, मैं स्पॉन्सर कर दूंगा, लेकिन वो कहाँ से बोले, वो लोग निकल गए, मैं अंदर में उतना फ्रस्ट्रेशन में, बोले क्यों नहीं, क्या फ़ायदा मेरा टॉप करने का, और मैं कोको कोला पीते पीते, AC है रूम, क्या था पूरा AC चिल्ड कोको कोला इनसाइड आउटसाइड चिल्ड एटमॉस्फेयर एंड स्वेट कमिंग आउट ऑफ माय बॉडी आउट ऑफ फ्रस्ट्रेशन, कि व्हाई डिडंट दैट पर्सन, तो समाओ मेरे को उस दिन क्लिक किया बहुत स्ट्रांगली कि यार ये जो मैं इतना मेहनत किया एक साल, मतलब टॉप करना कोई मजाक चीज़ थोड़ी ना, मेहनत करनी पड़ती, मैं बहुत अच्छा स्टूडेंट था, मैं कोई भी क्लास नहीं मिस करता था, बहुत कमिटेड था अपनी पढ़ाई के प्रति, बहुत ज़्यादा, एक भी क्लास नहीं मिस करूँगा, मतलब अच्छे से नोट्स बनाना, अच्छे से पढ़ाई करना रोज़, तो मैं इतनी मेहनत किया और रिज़ल्ट मिला, ठीक अच्छी बात है, लेकिन मैं उस दिन सोचा यार इतनी मेहनत करके मैं टॉप किया, लेकिन इसमें कोई हैप्पीनेस नहीं, क्योंकि इसमें हैप्पीनेस अगर कोई रियली होती तो मैं दूसरे पे क्यों डिपेंड करता, मतलब ये कुछ रियल हैप्पीनेस नहीं, इसके बियॉन्ड कुछ हैप्पीनेस है। तो मैं उस दिन से खोजने लगा, यार कुछ तो मेरे लाइफ में सिर्फ मेटेरियल अचीवमेंट्स कुछ नहीं हो, कुछ तो खोजना पड़ेगा जो इससे हायर, बिकॉज दिस इज नॉट गिविंग मी हैप्पीनेस, आई एम टॉपर, बट टॉप बींग जस्ट टॉपर इज नॉट गिविंग, समबडी आई नीड एडिशनल हेल्प ऑफ समबडी कॉन्ग्रेचुलेटिंग यू, नहीं तो ये इतना बड़ा अचीवमेंट फ्रस्ट्रेशन लग रहा है। तब मैं उस समय खोजना चालू किया कि यार मेटेरियल अचीवमेंट सब कुछ नहीं, कुछ तो इसके बियॉन्ड है,
तो फिर मैं छह महीना बहुत रो रहा था भगवान के सामने कि पता उसे तो भगवान नहीं मान रहा था, लेकिन जीवन में ऐसी है कि आपको स्थिति आ जाती है, आपको मानना पड़ता कुछ तो फोर्सेस। मैं एथिस्ट था, मैं सोचा था नहीं मानूंगा भगवान, लेकिन ऐसी स्थिति आ गई कि मतलब बिना भगवान के मैं सेट, मतलब घुटना गिराना पड़ता है आपको, कितना भी आप टॉप कर जाओ कुछ भी कर जाओ, बिकॉज मैं भगवान से प्रार्थना, अगर आप हैं, मेरे को विश्वास तो नहीं आप हैं, अगर आप हैं तो सब कुछ थोड़ा मेरा आंसर कीजिए क्वेश्चंस का। बहुत लंबे लंबे क्वेश्चंस थे, एक साल पूरा रोया होऊंगा कि मैं छोड़ दूँ क्या सब कुछ, लेकिन फिर फॉर्चुनेटली मेरे को गीता मिली, फिर भक्त मिले, फिर मेरे को ट्रेनिंग मिली, तब मेरे सब क्वेश्चंस के आंसर मिले, देन आई वॉज रियली, तब इन्होंने जो पॉइंट अभी बोला तब समझ में आया कि ये लोग नाटक लोग अभी भक्ति किए नहीं, ये सब मंदिर में कोई भक्ति करता ही नहीं, ये लोग सब झूठ मूठ का ये दुकान पैसा लेके तो पूजा करते हैं लोग, महीने का 5,000-10,000 रुपये लेते तब पूजा करते। तब मुझे पता चला अरे मैं जिस धन को गाली देके निकला कि सब बेकार है, वो बेकार नहीं था, उसको गलत तरीके से प्रेजेंट किया जा रहा। तो मेरे को उस दिन बहुत कष्ट हुआ, फिर मैं काम भी कर रहा था कुछ दिन कंपनी में, लेकिन देखा इंडिया में इतनी बुरी हालत है, इतने यूथ की इतनी गंदी स्थिति, मतलब इतने लोग इलिसिट चीज़ें कर रहे हैं, मतलब ट्रेन में खुले आ, मतलब तो फिर मेरे को लगा कैसे मोटिवेट करें उनको, ये बताइए आप देखिए आज ठीक है, ये 7-8 साल से थोड़े हिंदू एकत्रित हुए और आज हिंदू को गाली दे रहा, आज भी हिंदू को गाली दे रहा, मुस्लिम को गाली नहीं दे रहा, उसको कैसे मोटिवेट किया जाए। देखिए जब तक हम लोग रूट पे नहीं जाएंगे ना तब तक कोई भी सॉल्यूशन नहीं मिलेगा। एज फार एज योर पॉइंट इज देयर, मुस्लिम को गाली नहीं दे रहा है, दुनिया में दो आदमी कोई भी साथ में आएगा थोड़ा दिन बाद एक दूसरे को गाली देगा, अगर वो स्पिरिचुअल प्लेटफॉर्म पे नहीं आएगा। मुस्लिम को भी नहीं छोड़ते, आप देख लीजिए कहीं पर भी, आप जिस कंपनी में जिस कंट्री में फुल्ली मुस्लिम वो मुस्लिम स्टेट ही है, वहाँ पर भी झगड़ा चल रहा है, जबरदस्त झगड़ा, जबरदस्त वाला। तो आज तो हम तो पॉलिटिकल की बात करते हैं, आज हम इंडिया की बात कर रहे हैं, दूसरी कंट्री की बात, ओबीसी इतना अगेंस्ट में बोलता है मुस्लिम लोगों के अगेंस्ट में, और उसके अगेंस्ट में कोई नहीं बोलता, आज मैं बोलने लगता हूँ तो सारे बोलने लग जाते तो वो बेकार है। देखिए इसीलिए बेसिक चीज़ जब तक क्लियर नहीं करेंगे ना हम लोग, भगवद गीता में भगवान अर्जुन को सबसे पहली चीज़ सिखाए ना हम लोग शरीर नहीं आत्मा है, जब मैंने ये कंसेप्ट समझा ना, आप छोड़िए ना मुस्लिम घर घर में झगड़ा होता है, मेरी माँ और ताई साथ में रहती थी तो थोड़ा झगड़ा हो ही जाता, नेचुरल सी बात है भाई, दो माताएं साथ में रहेंगी। अब 4 लीटर दूध आता था, अब ग्वालिया 3.5 लीटर दे के गया, बोल के गया अब नापी नहीं सही से, जो बकरे में ला लीजिए माता जी, तो मेरी मम्मी रख ली, अब मेरी मम्मी को 2 लीटर लेना, ताई को 2 लीटर, जमता दोनों में था नहीं, मतलब अच्छी मेरी माँ भी अच्छी वो भी अच्छी, लेकिन अब क्या करें भाई, दुनिया में एक घर में रहते थोड़ा हो ही जाए रिसोर्सेज। तो अब मेरी मम्मी 2 लीटर निकाल ली अपना, ताई को मिला 1.5 लीटर, मम्मी कोई चोरी नहीं की अपना 2 लीटर हिस्से का निकाली है, अब ताई को लगता है तो गोलमाल करती है। तो ऐसा हालत हो गया था कि मैं ताई से नफरत करने लगा, नेचुरल भाई मेरा कोई ऐसा था नहीं, लेकिन ऐसा ह्यूमन इमोशन हो जाता है कि भाई साथ में कोई रहते तो मम्मी के साथ वो गलत किए कुछ, मम्मी के साथ वो गलत नहीं कि वो अपना हिसाब से इक्वल शेयर चाह रही ताऊ जी के लिए, मतलब अब मेरे को सब समझ में आता है ऊपर उठने के बाद, जब कोई अपने जगह पर सही थे। अब मैं फ्लाइट में आप चल रहे तो नीचे छोटे लगते हैं वो बॉक्स, नहीं तो बिल्डिंग इतनी बड़ी लगती जाम लग जाता है, आप ऊपर उठते तो लगता है ऐसा बेकार के लिए झगड़ा करते थे यार। तो फिर उसके बाद जब भक्त बन गया, उससे पहले मेरे को ताई के प्रति थोड़ा नफरत हो गया, जब भक्त बन गया तो मैं जब थर्ड ईयर में था तो घर जाता तो लोग जानते थे गीता सीख क्या है, क्या सीख क्या है, और मैं तो बिहेवियर भी आता, मैं बहन से रोज़ झगड़ा करता था, मेरी बहन 3 साल बड़ी थी और उससे रोज़ झगड़ा करता था टीवी के लिए, एक ही टीवी था घर में, पहले मोबाइल वाइल तो था नहीं, एक टीवी था, रोज़ हम लोग क्या करते आपस में, वो बोलती थी हम देखेंगे कहानी घर घर की, हम बोले कहानी घर घर की देखने क्या चाहते, घर में हो रही कहानी, क्योंकि सास भी कभी बहुत ये देखेगी तू समझ रहे, क्रिकेट मैच देखना है, क्या देखना है, बोलते अरे तुम क्या एक के बॉल फेंकता है, एक के बॉल मारता, तुम क्या देखे, हट। हम बोलते नहीं ये तुम अपराध करिए सचिन तेंदुलकर का, तुम हटो, समझ रहे, एक बॉल छूट जाएगा तो तुम समझ रहे, ऐसा हो नहीं सकता, हमको एक बॉल दे, लाइट चली जाएगी हम रोड पे जाके देखेंगे, इन्वर्टर पे देखेंगे, छोड़ नहीं सकते। वो बोलते हैं पागल हो क्या तुम देख रहा है, तो मम्मी और वो एक टीम बनाए, मैं और भाई एक टीम बना लेते थे, और फिर मेरा भाई बहन से इतना झगड़ा होता था कि हम उसको भी नहीं देखते खुद भी नहीं देखते, खड़े हो जाते थे कि तुझको तो नहीं देखने, तो तू भी तो नहीं देख रहा, जो भी हो
लेकिन जब मैं हरे कृष्णा करने लगा, जब समझा मैं शरीर नहीं आत्मा हूँ, कि मेरा ईगो है, ये मैं नहीं हूँ, मेरा अहंकार उसके साथ झगड़ा करा, तब मेरे घर गया और थोड़ा जप उप करने से मैं अच्छा मेडिटेशन से मैं थोड़ा ऊपर उठ गया था, तो बोलती भी बदलती चैनल, कोई बात नहीं ऊपर चला गया भाई, मेरे भाई एक बदल गया, मेरी मम्मी पहले एक ही सब्जी खाता था आलू, और कुछ खाता नहीं था, आलू खाना और कुछ खाना, और कुछ देगी तो मम्मी तुम ही खाओ, तो हम खाना तो गीला ही बना देते, हमको सूखा फ्राई वाला ही चाहिए था। मतलब अब जब मैं घर गया थोड़ा माला वाला करके गीता पढ़ के जो सब्जी देती खा लेता, हरा सब्जी, मेरी मम्मी बोलते रहे हरा सब्जी कैसे खा ले, तो गाली देता था हरा सब्जी देखते के साथ, तो मैं हरा सब्जी भी खाने लगा, सब खाने लगा, मेरी मम्मी सोची नहीं बच्चा बदल गया है, ये मेरा बच्चा बदल के कोई इसको बदल दिया है, तो फिर वो भी बेचारी माला वाला वो भी गीता पढ़ ली, भागवत पढ़ ली, अब वो भी, तो फिर मैं, हम सबको पता चला है कि थोड़ा सा स्पिरिचुअल हो गया, तो सब लोग बुलाते थे, आप हमको भी आके थोड़ा दो ज्ञान दो, उस समय पढ़ाई भी कर रहा था, ये 2005 की बात है, तो सब लोग बोलते थे आके हमको भी ज्ञान दो भाई, सबको पता चल गया थोड़ा ज्ञान देता है, तो मेरे ताई लोग सब लोग रिलेटिव लोग, मेरा बड़ा परिवार है मारवाड़ी परिवार, तो सब आके बुलाते थोड़ा सा हमको भी ज्ञान दो, तो ताई भी बुलाई एक दिन, जो मेरी ताई के साथ थोड़ा झमेला था, अब चूँकि मैं ऊपर उठ गया तो मेरे ताई के प्रति अब कोई नफरत था नहीं, तो ताई बुलाई, तो मैं बोला हाँ आ जाएंगे ताई जी, मम्मी बोलती देखो ताई के पास नहीं जाना है, बाकी दुनिया में किसी को भी तू हेल्प कर लेगा, मैं बोला देखो मम्मी ज़्यादा नहीं बोलने का, समझ रही है, ताई अगर मुझे भगवान के बारे में कुछ बोलने के लिए बुला रही है तो मैं कैसे नहीं जाऊँ, वो भी एक आत्मा है, वो भी भगवान, समझ रहे हैं, तो मम्मी बोली देखो ज़्यादा बोले हम तुमसे रिश्ता तोड़ लें, हमको भगवान के पास कोई बुला रहा हम क्यों नहीं देंगे, तो फिर मेरी मम्मी भी धीरे धीरे वो भी जब करने लगी, एक समय ऐसा है जिस दो लोग साथ में, फिर अलग अलग घर हो गया था सब घर, फिर भी जब मम्मी भक्ति करने लगी जब करने लगी, तो फिर ताई गुजर रही थी तो मम्मी उसके लिए जब कर रही थी, समझ रहे हैं, तो ये भगवान को जब, अब ये गोल्डन एज दिख रहा है मेरे को, गोल्डन एज आएगा, अभी यंग लोग इतनी भक्ति ले रहे हैं, इतने सारे यूथ, तो अभी काफ़ी चेंजेस आ रही और भी पॉजिटिव चेंजेस आने की काफ़ी उम्मीद, लेकिन कोई भी जगह नेगेटिविटी एक दिन में तो सॉल्व होगी नहीं, समझ रहे हैं, आप सोचो एक दिन में तुरंत गोल्डन एज आ जाए, एक दिन में तो कुछ नहीं होगा, अभी भी हम देखेंगे लोग रेप्स होते रहेंगे, करप्शन होते रहेंगे, घोटाला होते रहेंगे, लेकिन हम तो एटलीस्ट प्रयास करें, लेटेस्ट कोई बोलता है प्रभु जी, एक बार हमने अपने गुरुवर के एक भक्त थे गुरु जयदेव स्वामी महाराज, वो IIT खड़गपुर में क्लास दे रहे थे, तो बहुत सारे यूथ्स थे, तो किसी ने बोला महाराज जी इंग्लिश में क्वेश्चन पूछा कि 99% लोग तो करप्ट हो रखे, 99% लोग तो हम लोग सही होके क्या करेंगे, तो महाराज जी बोले, वो विदेश से थे, 99% लोग करप्ट हो गए इसका ये मतलब नहीं कि आप भी करप्ट होकर 100% कर दे अरे भाई 99% करप्ट, अब 1% लोग तो ठीक है, तो हम लोग को धीरे धीरे 1 से 1.5%, 2%, 3% धीरे धीरे कुछ तो सुधरेगा, और काफ़ी सुधर रहा, काफ़ी सुधर रहा, मेरे को तो काफ़ी पॉजिटिव दिख रहा है, जहाँ पर भी जा रहा हूँ लोग बहुत रिसेप्टिव, ओनली उनको कोई गाइड करने वाला नहीं, जहाँ पर भी जा रहे, मैं कल ही प्रोग्राम किया तो लड़की बेचारी मेरे पीछे पीछे ऊपर से नीचे तक, वो पूरा 10-12 लोग थे, नीचे ऊपर से पूरा नीचे छोड़ने आ रहे, गाड़ी जब तक जाए तब तक, मतलब वो आशीर्वाद दीजिए, प्रार्थना कीजिए, मतलब उनको रियली में कोई अच्छी चीज़ सुनने मिल रही, तो दे आर बिकमिंग सो ओपन। मैं कल सुबह से कुछ खा नहीं पाया, मैं सुबह फ्लाइट थी, मैं सोचा ट्रैवल कैसे कुछ खाऊँ, फिर मैं प्रोग्राम पहुँचा वहाँ पर भी नहीं खाया, मैं सुबह जो निकला डायरेक्ट 6 बजे शाम को, फिर वो उसमें भी निकला तो मैंने अब कुछ तो अब खा लीजिए मुझे, तो मैं देखा कि इतना रिसेप्टिव है लोग सुनने के लिए, अभी सुनने के लिए लोग इतने रिसेप्टिव हैं, बट वही उनको सही आदमी नहीं मिल रहा है, तो हम लोग अगर कुछ लोग भी चेंज करें अपने आप को, आप लोग गृहस्थ आश्रम में रह के भी अगर अच्छा उदाहरण प्रस्तुत करें तो लोग को बहुत फेथ आता है, एक एक आदमी हजारों लोग को प्रभावित कर सकते, और कर रहा है, कर भी रहे, बहुत लोग कर रहे हैं, तो हम लेट अस नॉट लूज होप एंड सी इन नेगेटिव, लेट अस सी इन पॉजिटिव पर्सपेक्टिव, और होप भी क्या, अगर मान लीजिए नेगेटिव पर्सपेक्टिव लेके फ़ायदा ही क्या होगा, पॉजिटिव लेके तो कुछ फ़ायदा है, नेगेटिव ही ले तो और मर जाएंगे डिप्रेशन से, तो कुछ पॉजिटिव पर्सपेक्टिव लेके आगे बढ़ना चाहिए, अगर कुछ हो जाए अच्छी बात है, नहीं होगा तो फिर ऐसे भी तो नहीं होने वाला था, ऐसे भी तो हम चालू किए थे 0 एक्सपेक्टेशन से, कुछ हो गया तो अच्छी बात, नहीं तो कलयुग का प्रभाव तो आने वाला था, कुछ हो गया तो अच्छा ही हुआ ना, जितना दिन तो अच्छा हो जाए तो बढ़िया ही तो है। अब 10,000 कोई बोल के गया है,
ये भविष्यवाणी दी गई शास्त्र में। हो सकता है 10,000 से अगर कुछ अच्छा हुआ तो 5,000 और बढ़ जाए, कुछ भी हो सकता है। अभी तो काफ़ी जगह हम फार्म कम्युनिटीज खोली हमने, बहुत जगह पर बहुत अच्छे रिस्पॉन्स है। ये ब्रिटिशर्स लोगों ने बहुत सिस्टमेटिकली करप्शन किया। पहले तो हम लोग को गाँव से निकाल दिया, पूरा रिसर्च इस पर गाँव से उठा के हमको शहर में डाला, जरूरत नहीं थी। सब लोग सेल्फ सफिशियंट थे। अब आज भी का सब का गांव में एक घर है और शहर में एक घर, देख ले अब जितना भी जाइए, अब 2 किलोमीटर में गांव है तो 2 किलोमीटर में घर है उसका। अब मान लीजिए उसकी मतलब 50% ऑफ द लैंड ऑफ इंडिया इज अनयूज, 50% ऑफ द लैंड, 99% पीपल इन इंडिया हैव टू होम्स, गांव में भी उसका घर है शहर में। तो अब दोनों घर में एक साथ तो नहीं रहेगा, दोनों घर में एक साथ रहेगा तो 50% तो ऐसे उसका वेस्ट हो रहा है। ले आप ही बताइए, लॉजिकली बताइए, 50% लैंड वेस्ट हो रहा है क्या? क्योंकि वो दोनों घर में एक साथ नहीं रहे। पहले अपना ही हम लोग के घर में पूरा घर था, खेती है, आपका दुकान है, मतलब सब आपका घर में, एक गाय है, लैंड है। मेरी दादी के हाथ में इतना मोटा मोटा सोना देखता था, उसके शरीर में केवल 0.5 किलो सोना, इतना प्रॉस्पेरिटी था। खाने में जो आप पहले खाते थे मेरे दादाजी लोग, पाँच हम लोग अभी भी 20 साल पहले, 25-30 साल पहले मैं जब राजस्थान पिताजी लोग ले जाते थे हम लोग को छुट्टी में, पंचशेरी ब्राह्मण लोगों को देखा, 5-5 शेर घी का इसको क्या बोलते हैं चूरमा टाइप का खाते थे और घी खीर के साथ, और कुछ नहीं होता था। आजकल खिला दीजिए किसी को, मर जाएगा। मेहनती थे, खाना भी शुद्ध था ना। अभी घी बटर जो बना होगा, बटर भी बाजार का गड़बड़ होगा, खाने में नहीं बनता है सब चीज़, खाने में डर लगता है कि क्या मिलाया होगा, बटर भी शुद्ध होगी, समझ रहे हैं? प्रसाद खा लेंगे, लेकिन पॉइंट इसकी अभी आप चलिए हमारे साथ, हमारी फार्म कम्युनिटीज़ में आप खाएंगे वहाँ तो आप बोलेंगे जीवन भर हमने लगता है डाब पानी पिया ही नहीं था, सब नकली बेच रहा था, सब्जी मुँह में खाएंगे इतना आपको बीमार, आपका आधा बीमारी तो खाने से ठीक हो जाए। आजकल चीनी है जो पूरा बॉडी को तोड़ रही, रिफाइंड ऑयल पूरा बॉडी को आपका तोड़ रहा है, लेकिन ऑप्शन नहीं है, कैसे खाए बेचारे। ये रिफाइंड ऑयल पूरा पेट में पूरा जाम कर दे रहा है, लेकिन कोई जानकारी नहीं, और जानकारी है भी तो अल्टरनेटिव नहीं। हाँ, रिफाइंड वो डबल प्रोसेस हो जाती है ना, जैसे डबल प्रोसेसिंग हो गई जैसे नॉर्मल प्रोसेसिंग होती है, जब अभी भी आप अगर मस्टर्ड ऑयल यूज़ कीजिए खुद का, वो और कच्ची गाय वो एकदम कच्ची गाय मतलब जो भी अब खुद हाँ प्रेस किया, वो जो वो लोग डबल प्रोसेसिंग करते हैं तो उसमें ऐसे केमिकल्स डाल देते हैं फिर बॉडी को पूरा जाम कर देते हैं, कर रहा है आजकल, समझ रहे हैं? निकाले थे कि बहुत अच्छा रहेगा, पहले बोल के क्या चीनी किस लिए निकाले कि अच्छी होगी, गुड़ घुलने में टाइम लगता था तो लोग निकाल दे चीनी। अब चीनी से बोल रहे, मेरे को मेडिकल एजेंट मिले थे दो हफ्ता पहले नवादा में प्रोग्राम कर रहा था, बोले चीनी के कारण बोल रहे आजकल हड्डी को कमज़ोर कर रही हो, आठ उसको वॉश किया जाता तो कुछ केमिकल ऐसा हाँ करते हैं बोन से कैंसर का होता है कि कैंसर भी हो सकता है। अभी आर्थराइटिस का इतना, मैं गांव में एक प्रोग्राम कर भागवत कथा कर रहा था तो वहाँ पर हजारों पेशेंट आर्थराइटिस के, समझ रहे हैं? इस प्रकार से बहुत सारे थैंक यू वेरी मच। हाँ, बहुत आप लोग थॉटफुल हैं, आप लोग बहुत कमिटेड हैं, आप लोग का एटीट्यूड से भगवान प्लीज होके कुछ तो अच्छा करें। तो ये तो हमको गोल्डन एज के सिम्टम्स दिख रहे, देखिए ऑल ऑफ आर लीडर्स एंड एवरीबडी आप इन वी ऑल आर इन यूनिसन एग्रीइंग टू इम्प्रूव इस एज ऑफ गोल्डन एज, भाई सब लोग हम लोग इम्प्रूव बैठे हैं ना, तो 100% लग रहा है। जब अब यहाँ से निकलेंगे तो एक्टिव होगा, फिर एक दिन के बाद वो करते वो एक्टिव होगा। उसका रीजन है ना, देखिए कोरोना आया 2020 में, जब कोरोना आया तो हम लोग सब सोचे कि ना बहुत बड़ा चीज़ सीख दे के गया है, एक दूसरे को हेल्प करो, उल्टा पुल्टा काम नहीं करो, सब कुछ करो, कोरोना भी गया, हेल्प भी गया, सब कुछ खत्म है। तो ऐसा नहीं है आदमी को, उसके लिए तो बहुत बड़ा कमिटमेंट चाहिए, तो आप जो बता रहे हैं उसके लिए तो 100% रखने के लिए बहुत बड़ा सोच होना पड़ेगा। नहीं, रेगुलर एसोसिएशन करना पड़ेगा, जैसे मैंने गुरुदेव का रेगुलर एसोसिएशन लिया बहुत सारे। कुछ बताइए जो कि आपको घंटी हिलाते रहे हो, जब भी जाना शुरू हो तो उसको घंटी हिल जाए कि नहीं है। उसके लिए दो चीज़ अगर आप करेंगे, मैं जगह पर यही बताता हूँ, क्या तो आप मेरे ट्रेनिंग मॉड्यूल में आइए, मेरे साथ एक दो महीना रहिए,
तब फिर काफ़ी चेंज आ जाएगी उस मॉड्यूल में रह के। मायापुर है जहाँ पर भी हम लोग सेंटर्स हैं। अब साथ में रह के ऑब्जर्व कीजिए सच्चे संतों को, तो उनका लाइफ को ऑब्जर्व करके फेथ आता है कि इसे बोलता नहीं करता भी नहीं, तो क्या हम सुन लोगों इतने लोगों को सुने कि विश्वास नहीं करके करते कुछ और है बोलते कुछ। तो हम जो एक दो महीना ऑब्जर्व करें कि कितना प्योर लाइफ को लोग जी रहे, तो हमारा तो अब उसके लिए दो तरीका है आपको। तो एक है कि आप थोड़ा सा ब्रेक लेके कुछ दिन या साल में एटलीस्ट 10 दिन निकालिए, 5 दिन निकालिए कि हम एक ऑल्टरनेटिव कल्चर में आए, तो कि हमको कल्चर शॉक लगे। अभी हम एक्सप्लोरेटिव का इतना कल्चर में आ गए ना कि अभी सेल्फलेसनेस का कल्चर दिखाई नहीं देता, अभी डाउट होता है कि लोग दिखावा कर रहे हों। तो कुछ दिन साल में 5 दिन 10 दिन निकालना चाहिए जब हम एक जेन्युइन कल्चर में जाएँ। अभी हम हमारी फॉर्म कम्युनिटी जाए हल्दिया में, वहाँ पर पूरा गाँव डिवोटी एकदम सेल्फलेस, तो वो टाइम लगता है डेवलप करने में, 7-8 साल से उसको डेवलप कर। तो धीरे धीरे डेवलप करके आप जब देखते कि नहीं जेन्युइनली दूसरों को सेवा करके खुश होते। आज भी मैं तो घरों में घूमता हूँ, लोग सेवा करके ज़्यादा खुश होते। अब थोड़ा सा कल्चर टूट रहा है लेकिन अभी भी है, थोड़ा साधु को खिलाएंगे उसका पैसा भी देंगे। अभी देखिए आज होटल में क्या कल्चर है, खाइए और पैसा दीजिए, और हम लोग जाते हैं घर में खिलाएंगे फिर दक्षिणा भी देंगे। अभी भी कल्चर है समझ रहे हैं, लेकिन अब वो कल्चर वो थोड़ा टूट रहा है। अब साधु भी सही नहीं रहा, वो सिर्फ खाने ही जाता है, साधु कुछ खाने नहीं जाता, वो ज्ञान देने जाता है कि 10 मिनट भी उसके घर में रहेंगे उसको कुछ चीज़ें बता देंगे, कुछ तो उसका हेल्प कर देंगे, वो भौतिक चेतना में उसको थोड़ा सा आध्यात्मिक चेतना में, तो उसका फेथ बढ़ता है। अब कुछ बहाना होता बुलाने को, खाने के बहाने बुला ली, तो साधु पहले खाने में इंटरेस्ट नहीं होता, अब तो साधु खाने के लिए जाते हैं, और देखते इतना खाता है तो उसको खिलाने का मन नहीं करता है कि तो हमसे भी ज़्यादा खाता है समझ रहे। अब साधु कथा बोलता नहीं, बोलते महाराज कुछ बोली उसको कुछ पता नहीं, गोबर गणेश क्या बोलेगा, गीता कुछ पता नहीं उसको, लेजी क्रेजी लोग तो साधु बन जाते। तो अगर आपको अप्लाई करना तो कभी आप आउट हो जाइए इससे, कुछ 5-7 दिन ब्रेक नहीं, या अगर आपको डेली कुछ अप्लाई करना है तो आप क्या कर सकते हैं, रोज़ 5 मिनट गीता पढ़ सकते। मैंने अपनी माँ को जब दिया तो रोज़ 2 पेज भी आप पढ़ते हैं, तो सी व्हेन समथिंग पॉजिटिव गोज ग्रेजुअली इट विल हैव लॉट ऑफ इफेक्ट इन लॉन्ग रन। बिकॉज इतनी नेगेटिविटी पूरा दुनिया में, नेगेटिव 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 नेगेटिव, कुछ पॉजिटिव है ही नहीं। तो कुछ तो एक हमको डेली ड्रॉप्स मिलने चाहिए नेक्टर के ना, किसी को रोग हो गया जहर ही जहर, तो थोड़ा थोड़ा घी नेक्टर लेगा तो धीरे धीरे जहर का इफेक्ट। तो एवरी डे समझ में आए नहीं हम एटलीस्ट एज अ रिचुअल कि हमको गुरुजी ने बोला है हम रोज़ 2 पेज गीता, ठीक है ना, इसको आप 5 मिनट लेगा 2 पेज पढ़ने में। और आप मेडिटेशन कर सकते कि हम भगवान को ले, भगवान के नाम में सुप्रीम पॉजिटिविटी, भगवान का नाम राम नाम हरे कृष्ण है सब में बहुत सुप्रीम। जब हनुमान जी ब्रिज बना रहे थे तो राम जी ने बोला ये पत्थर फ्लोट कैसे कर, पत्थर फ्लोट, तो बोला भगवान आपका नाम लिख रहे हैं इसलिए फ्लोट कर, आपका नाम लिखने से बड़े बड़े पत्थर भी। तो ऐसे कलयुग में हमारे हृदय में काम वासना है, क्रोध वासना है, ईर्ष्या है, बहुत गंदे गंदे चीज है, लेकिन भगवान का नाम का सहारा लेंगे तो हम उससे ऊपर उठ जाएंगे। संभव हम लोग का जीवन लंका पार कर, मतलब समुद्र पार कर पाएंगे बहुत सारे। तो कोई भगवान का नाम लेता है, कलयुग का तारक मंत्र है हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम हरे राम, तो आप इससे एक डिवाइन हेल्प पाएंगे अपनी चेतना में, आपकी चेतना में हेल्प होगी आपको बेनिफिट होगा, आप 200 को 2 लोगों को और सिखाएंगे। आज मेरे को हेल्प है तो मैं 3-4 हज़ार लोगों को सिखाया, वो और लोगों को सिखा रहे, तो धीरे धीरे ही तो बढ़ेगा। पहले हम लोग अपने से ट्राई करके देखें, हमको बेनिफिट होगा दूसरों को भी देंगे। तो इस प्रकार से सम बेबी स्टेप्स यू हैव टू टेक। एक समय में चालू किया तो एक बच्चे ने चालू किया था, अभी उसको प्रचार किया अपने घर में प्रचार किया, ऐसे करके अभी 3-4 हज़ार लोग माला करते रहे मेरे थ्रू। और भी लोग हैं, मतलब मैं एक जस्ट छोटा सा आदमी, मेरे द्वारा लास्ट 15 साल से मैं प्रचार कर रहा हूँ समझ रहे हैं, मेरे द्वारा ही कम से कम भी 3-5 हज़ार लोग मेरे थ्रू नाम जप करें। तो ऐसे आप लोग एक एक आदमी अगर सबको हेल्प करें तो कितने लोग हो जाएंगे, और बहुत बड़ा कमिटमेंट भी नहीं है, 5 मिनट गीता पढ़ने में लगेगी, 15-20 मिनट जप में लगेगा, आधा घंटा तो आदमी ब्रश करने नहाने में लगा देता है,
तो शरीर को फ्रेश करने के लिए इतना देर तक, तो मन को फ्रेश करने का एक अल्टरनेटिव ट्राई करके देखने में क्या नुकसान। शाम को इसके बारे में और चर्चा करूँगा मैं डिटेल्स में, बिकॉज उसमें अभी हम आज शाम को मैं ट्राई करूँगा। अभी 3 में तो मैं स्पिरिचुअल क्लास दूंगा। अभी 2 लेवल पे हमको काम करना पड़ रहा है, पूरा लेवल टूट गया। ये पहले माँ बाप का कर्तव्य था, पहली गुरु होती माँ, पहले गुरु होते हैं बच्चे के जीवन में माँ बाप, सबसे स्पेसिफिकली माँ, उसके बाद माँ बाप, उसके बाद गुरु आते हैं आध्यात्मिक गुरु। तो माँ बाप का कर्तव्य बनता था बच्चों को जानवर से इंसान बनाना, जानवर से इंसान बनाना माँ बाप का काम है। उसके बाद इंसान से उसको दिव्य व्यक्ति बनाना, वो साधु का काम। अभी तो माँ बाप बच्चे को जानवर से इंसान भी नहीं बना रहे, वो भी हम ही को करना है। कैसे भाई से डील करना है, कैसे पति से डील करना है, अभी तो सबसे बड़ी चैलेंज आ रही है हम लोग, पति पत्नी को डील करना नहीं आ रहा। ये 40 साल पहले चैलेंज नहीं थी। मेरी मम्मी पापा को सब ट्रेनिंग था, मेरी मम्मी का कभी झगड़ा नहीं हुआ, लेकिन आजकल की हर एक लड़की का झगड़ा हो रहा है, हर एक। एजुकेशन में आ गया, तुम कितना पढ़ा, मैं इतना, तेरी इनकम इतनी, तेरी इनकम से घर चलता है, मेरी इनकम से घर चलता है, तो ये ज्यादा हो गया ना। तो ये बहुत बड़ा अभी चैलेंज, बहुत चैलेंज। दोनों बहुत आ रहा ना, हस्बैंड सैलरी स्लाइटली लेस देन द वाइफ, वो बहुत ही तेरे से चलता है घर, तो मेरे से चलता है। इसका जितना भी कथा होता है ना, अच्छे अच्छे जो कथावाचक जो कथा करते हैं, उसमें 50% तो टाइम पति पत्नी में ही देना ही पड़ रहा है। एक्चुअली में ट्रेन पे सुनिए, चाहे मुरारी बापू हो, चाहे जो भी कथा हो, तो 50% तो टाइम इसी में दे रहा है। कल मैं क्लास चालू किया, 1 घंटा में स्पिरिचुअल बोला, आधा टाइम उसी में दिए होंगे। तब तक क्लास बोल, बच्ची क्वेश्चन पूछ ली, उसकी माँ क्वेश्चन पूछ ली, पूछी इसका तो पति जम नहीं रहा, तो 2 घंटा फिर वही चला। चालू किया था, मैं सोचा था ये लोग ऑलरेडी इंसान है, इनको मैं थोड़ा सा ऊपर ले जाऊँगा, पता चला ये तो पूरी जानवर है। फिर मेरे को फिर इंसान तक लाके बोला, अब क्लास का समय नहीं, अब को जाना है मेरे को, शिलोंग 6:30 बज गए, तो मेरे को निकलना पड़ा। फिर मैं बताया, फिर लेकिन वो लोग बहुत खुश हुए जब सही ज्ञान मिलता है। वो बच्ची ऐसा नहीं पति से कॉपरेट, उसको कोई सिखाया नहीं आज, और माँ बोल रही कि कॉपरेट करो, लेकिन माँ उसका लॉजिकली नहीं बस समझा पा रही उसको। माँ बोल रही नहीं बेटा कॉपरेट करो पति से, लेकिन उसका जो बुद्धि इतना तेज है उसको समझाने, माँ बस बोल रही करो, लेकिन क्यों करो लॉजिकली माँ बेचारी। तो इसलिए हम लोग के पास एक एक्स्ट्रा बेनिफिट है कि हम लोग एडुकेशन बैकग्राउंड से, तो हम लोगों को और साइंटिफिकली समझा सकते, तो ये भी एक फ़ायदा है। तो हर चीज़ का प्रोज एंड कॉन्स है। थैंक यू फारू जी, यू रिमेंबर वन व्यूअर से एक के सेक्रेटरेट में अपन बैठे हुए थे, और उस समय जो DMR था, क्या नाम था, आई फॉरगेट, शर्मा था, क्रिश्चियन, एंड बोला आप हिंदू हैं, और हिंदू होकर के वन क्वेश्चन विल आस्क मी, वो बोलता है मैं आपसे ज़्यादा हिंदू जानता हूँ, वेद जानता हूँ, मेरे को एक क्वेश्चन पूछा, मैं जवाब नहीं दूंगा आपको, जब भी टाइम मिले सोच करके मेरे को जवाब, इसका जवाब दीजिए, मैं नहीं दे सकता जवाब। क्या था क्वेश्चन बताइए, क्या क्वेश्चन था पूरी? वो क्वेश्चन हमको पता है, बोली बोली, कृष्ण भगवान के बारे में ही था। हाँ पूछे ना सर, ही इज सेक्रेटरी, वेरी टैलेंटेड पर्सन, जो सेक्रेटरी पहुंचेगा वो तो टैलेंटेड ही होगा, आईएएस कैडर, करेक्ट। और आईएएस कैडर के हिसाब से क्रिश्चियन जो हमारे अपने बाइबल को तो जानता ही है, बाइबल के जानने के बाद में हमारे वेद और पुराण में भी पूरी नॉलेज है, तब हम तो क्या बात करें हमसे, वो बात करने के लिए वो क्वेश्चन पूछा, तो सोच करिए, सोच के जवाब दीजिए, अभी कौन पूछता आपको, नहीं अब ये सब गलत बोल रहे हैं, क्या था वो क्वेश्चन, आप क्वेश्चन बोलिए। क्योंकि हमारे वैदिक सभ्यता पूरी कंप्लीट है, उसको सही से नहीं पढ़ेंगे तो समझ में नहीं आएगी, इसलिए हमने गुरु जी सब समझा है शास्त्रों, तो उसको सही से नहीं। मेन बात ये थी सर, मैं बता रहा हूँ, कैंसर बता रहा हूँ, और रुक्मणी राधा से जिंदगी भर प्रेम था, रुक्मणी से तो राधा से तो शादी हुई नहीं, रुक्मणी से को तो भगा के लाए, तो आज भी राधा का नाम है, उसकी स्त्री का नाम नहीं, क्यों? सुनिए ध्यान से सुनिए,
कभी भी रुक्मणी का कहीं नाम नहीं, जबकि अर्धांगिनी रुक्मणी थी। अर्धांगिनी आप भी आज भी जाएंगे महाराष्ट्र में पंढरपुर में रुक्मणी द्वारकाधीश की पूजा होती है। सर वृंदावन में तो राधे राधे कराओ का दूसरा नाम ही नहीं है। रुक्मणी जी और राधा रानी में कोई अंतर नहीं, इसलिए कंसेप्ट समझना पड़ेगा। ये लोग क्या होते, मूर्ख बना देते हम लोग को जोर से बोल के। अगर सही से भागवत पढ़ेंगे तो आदमी कभी इनसे मूर्ख नहीं बनेगा। भागवत में एक एक चीज़ दी हुई, एक एक चीज़। मैं जब पहली बार सुना भगवान की इतनी रानियाँ, तो मैं सोचा भगवान एक पागल आदमी है, मतलब बेकार आदमी या कामुक आदमी है, यही कोई आदमी सुनेगा। 16,000 शादी किया, मतलब कैसा लफंगा है, मतलब देखिए जो है एज इट इज बोल देते। तो इसका मतलब क्या, तो कामुक है। संभलना वाली अलग बात है, मतलब कितना थर्ड क्लास आदमी है यार, 16,000 लड़कियों शादी कर रहा है, मतलब क्या तरीका है। लेकिन गीता सही से नहीं पढ़ने का सब नतीजा है। भगवान गीता में बोले 4:9 में, और ये क्रिश्चियन लोग मुस्लिम लोग, ये लोग को ट्रेनिंग मिलती है किस प्रकार से हमारे विश्वास को तोड़वाना। इनको ट्रेनिंग दी जाती है किस प्रकार से, हाईली फंडेड से ये सब चीज़ करने के लिए। तो इसलिए मैं कभी क्रिश्चियन को क्रिटिसाइज नहीं, क्योंकि बाइबल बहुत अच्छी ग्रंथ है, लेकिन उसको मिस, जब रिलीजन में भी कमर्शियलिज्म आ जाता है ना, तो ये लोग अभी कुछ दिन पहले बिहार में एक जगह पे हजारीबाग तरफ पूरे गांव में कितने मूर्ख लोग हैं। चोंगा में एक बाबा जी, पूरे गांव में नॉइज जा रहे, छोटा मंदिर था वहाँ पर, बाबा जी ऊपर माइक में सबको प्रचार कर रहा है कि राम उम बेकार है, मूर्ति उर्ति बेकार है, राम का नाम बेकार है, और पूरा गाँव कुछ नहीं बोल रहा। तो हमारे बड़े भैया थे, मतलब वो भी ब्रह्मचारी, वो गए गेट, बोले गेट खोलो, क्या नाटक चल रहा है, क्या बोल रहा है भाई, पूरा माइक में तुम पूरा गांव में बोल रहा है कि राम नाम बेकार है। ये सच्ची घटना बता रहा हूँ आपको, कुछ महीने पहले हजारीबाग तरफ एक गांव था, माइक में बोल रहा पूरे गांव में, किसी को बुद्धि नहीं। फिर वो चढ़ गए, बोले गेट खोलेगा तो तुम, हम पूरा गाँव का भी 10,000 लोग आएंगे, तुमको यहीं पर मारेंगे, तुम घर जला दे। तो डर गया कि तो हिंदू सपोर्टर है और थोड़ा सपोर्ट लोग राजपूत उजपूत थे, और ये बोले हम सबको ले आएंगे, तुम ऐसा बोला कैसे। गए जहाँ वो बैठा, बोले उतरो तुम, बैठे, बोले क्या बोला तुम, सब लोग सुन रहा है कि तुम कैसे बोला राम नाम बेकार। नहीं हमको तो कुछ एस्टेब्लिश किया साइंटिफिकली कि राम नाम जो है स्पिरिचुअल है। फिर वो जब पूरा एस्टेब्लिश किया तो माफ़ी मांगा, माफ़ी मांगो। फिर देखे बगल में मुस्लिम लोग बैठ के उसको फंडिंग कर रहे हैं, मुस्लिम लोग बगल में 5 मुल्ला टाइप का बैठ कर, इसलिए घुसने नहीं दे रहे थे। अब देखा ये तो मारे देगा तो घुसने दिया, और मुस्लिम लोग क्या कर रहा था उसको, और लाल कपड़ा पहन के वो सब कर रहा, और समाज को उतना ज्ञान नहीं। कितने लोग गीता पढ़े सही से, कितने लोग महाभारत पढ़े, कितने लोग भागवत पढ़े, किसी को जानकारी नहीं। आज मैं इतने प्रोग्राम देता, कल भी मैं प्रोग्राम दे रहा था, वहाँ पर 10-12 लोग थे, मतलब कितने लोग आप लोग गीता पढ़े, तो क्या गीता से याद। तो एक बच्ची हाथ उठाई कि मैं 7th class में गीता पढ़ी थी, थोड़ा एक श्लोक याद है। बोले क्या श्लोक है, बोले धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र संभेदायुस्सव। मैं बोला नहीं चालू, किसने बोला ये श्लोक, तो बोले ये श्लोक अर्जुन ने बोला। अरे रे बाबा, अर्जुन बोल रहा है धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र संभेदायुस्सव माम का पांडवा शिव, वो पूछ रहा है कि पांडव क्या किए, अर्जुन पूछेगा पांडव क्या किए। बोले मैं तो 7th class में पढ़ती, मुझे कोई आता नहीं। बोले देखो गीता पढ़ के भी इसको कुछ आता, धृतराष्ट्र पूछ रहा है। तो मैं बोला हमारी भारत की स्थिति कैसी है, गीता उतना थोड़ा पढ़ते भी तो कैसे पढ़ते हैं। वो एक बार एक जंगल में पक्षियों को ट्रेनिंग मिल रही थी, स्कूल में ज्वाइन की पक्षी लोग, तो उनको सिखाया जा रहा था। एक शिकारी आएगा, जाल बिछाएगा, दाना डालेगा, भूल से उसे फंसना। सब पक्षियों ने याद कर लिया, जितनी बर्ड्स थी सबने याद कर लिया। एक शिकारी आएगा, जाल बिछाएगा, दाना डालेगा, भूल से फंसना मत, रट ली सब लोग, मार्क्स मिल गया 100 out of 100 डिस्टिंक्शन, पास आउट हो गई, चली गई उड़ने लगी। अब शिकारी आया, जाल डाला, दाना डाला, ये लोग गा भी रही, और नीचे भी चले, खा भी रही और गा भी रही। एक शिकारी आएगा, जाल बिछाएगा, दाना डालेगा, भूल से उसमें, ओ बेटा फंसा के ले भी जा रहा, फिर भी गा रही। एक शिकारी आया, तो ये हमारे भारत की स्थिति है। गीता उदा पढ़ते नहीं, समझते नहीं क्या कर रहे,
सही से गुरु के निर्देशन में गीता भागवत पढ़ो। तो गीता के चौथे अध्याय के नौवें श्लोक में भगवान क्लियरली बोल रहे हैं, जन्म कर्म च मे दिव्यम एवं यो वेति तत्वता। भगवान डायरेक्टली बोल रहे हैं जन्म कर्म च मे दिव्यम, उनका जन्म कर्म क्या है, दिव्य है, कोई ऑर्डिनरी नहीं है। वो लोग बोलते हैं भगवान ने गोपियों के साथ रासलीला क्यों की, किसी और की स्त्रियों के साथ। अच्छा तुम मानते हो कि भगवान ने की है, ये नहीं मानते हो माइथोलॉजी, नहीं नहीं लिया हुआ है आपके इस ग्रंथों में, तो आप हमारे ग्रंथों को मानते हो, हाँ मानते हमारे ग्रंथों को मानते हो, श्रीमद कहाँ दिया हो, श्रीमद भागवत में, तो श्रीमद भागवत को मानते हो, हाँ ठीक है, तो श्रीमद भागवत को मानते हो कि भगवान कृष्ण ने गोपियों के साथ रासलीला क्यों की, कितने साल की उम्र में की, 8 साल की उम्र, कब की, भागवत के 10वें स्कंद के 29 नंबर अध्याय से 33 नंबर अध्याय में रासलीला दी गई है, और उससे पहले 24 नंबर अध्याय में कौन सी लीला दी गई, 7 साल की उम्र भगवान ने गोवर्धन उठाया, इसको मानते हो, ये सब तो ऐसे ही है। अच्छा ये उठाया ये नहीं मानते आप, तो फिर इसको ही मत मानो, ये अगर माइथोलॉजी है कि उठाया है एक ही ग्रंथ में भाई, क्या तो दोनों को मत मानो, मान लो ये सब फेरी टेल्स है, वो हैरी पॉटर जैसा वो कुछ भी हो तो भाई तो फेरी टेल्स है, उसको क्या डिस्क, लेकिन तुम मान तो ये हुआ नहीं, ये हुआ, ये भगवान ने गोपियों के साथ उनका वस्त्र हरण किया, सब किया, रासलीला किया, इसको तुम पक्का मानते हो कि फैक्ट है, तो फिर इसको ही मानो कि गोवर्धन उठाया। तो शिवजी जहर पी सकते हैं, समझ रहे हैं, तो जिसमें कुछ क्वालिफिकेशन हो उसका बिहेवियर को आप डाउट नहीं कर सकते, शिवजी क्वालिफिकेशन अलग, आप जहर पी सकते हैं क्या, तो शिवजी फिर अगर वो कोई बोलता है शिवजी धतुरा क्यों खाए, तो शिवजी की क्वालिफिकेशन अलग है, शिवजी से कंपेयर मत कीजिए। वैसे भगवान कृष्ण की क्वालिफिकेशन भी समझिए, जन्म कर्म च मे दिव्यम, वो रासलीला करें लेकिन उनका शरीर दिव्य है, हमारे जैसे वो लोभी नहीं है या लष्टी नहीं है जो हम लोग सोचते, लेकिन इनको तो ज्ञान होता है ना, ये सब चीज़ बताते नहीं सही से, बस इधर से उठा ले रासलीला कैसे कर दी, अरे तो फिर गोवर्धन का ये बताओ पहले तुम, हम तो क्यों आंसर दे, पहले तू आंसर दो, सिर्फ हमारे धर्म को आक्षेप करते। अब देखिए कृष्ण की 16,108 रानियाँ कैसे बनी, पूरा डिटेल में दिया हुआ भागवत में, इसके 8 अध्याय। रुक्मणी से कैसे विवाह हुआ, रुक्मणी जी राजा भीष्मक की पुत्री थी, किसकी पुत्री थी, भीष्मक, विदर्भ राजा, अभी भी है विदर्भ राज, वहाँ पर वो उनके महलों में, भागवत में श्लोक दिया हुआ 10वें स्कंद के 92 अध्याय के 22 नंबर श्लोक में आता है कि नारद मुनि वहाँ पर जाते हैं और कथा सुनाते महात्माओं का, जैसे मैं आपके यहाँ पर आया, पहले महात्मा लोग राजा के दरबार में जाते थे और भगवान कथाएं, तो वहाँ पर रुक्मणी ने भगवान के गुणों को सुना था, श्लोक है तत्र आकर्ण, सुना उसने और इससे उसका हृदय किस में आ गया, कृष्ण में आ गया, भगवान के गुणों को सुनकर उसका भगवान में हृदय और इच्छा कर ली कि मैं भगवान शादी करूँगा, वो तो नित्य पार्षद है लेकिन लीला के वो शादी करने गए। अब भाई जो रुक्मी था वो बोला नहीं किसने शादी नहीं करने देंगे, हम शिशुपाल से शादी करेंगे, अब उसकी भाई था बड़ा भाई तो उसकी चलती थी, सब लोग चाहते किसने लेकिन उसकी इच्छा थी, तो लेकिन रुक्मणी की इच्छा नहीं थी भगवान से मतलब शिशुपाल से शादी करें, तो उसने भगवान को पत्र लिखा, पूरे भागवत में पत्र लिखा, फिर ब्राह्मण पत्र लेके गया, फिर भगवान बोले कि रुक्मणी की तीव्र इच्छा मेरी भी इच्छा उसे विवाह करनी, तो फिर भगवान आए सबके सामने, जरासंध भी आया था, शिशुपाल भी था, रुक्मणी, सबके सामने भगवान उसको रथ पे उठा के विवाह करके लेके गए, और रुक्मणी जी के साथ अनेक लीलाएं हुई, भगवान रुक्मणी जितना भगवान से प्रेम करती थी, राधा से क्यों नहीं की, हाँ राधा से दिया, जीव गोस्वामी लिखते आप गर्ग संहिता पढ़िए उसमें दिया हुआ है, 5 साल की उम्र के जब भगवान थे तो ब्रह्मा जी ने आके, अभी भी आप वृंदावन जाएंगे वहाँ भांडीर वन, वहाँ पर ब्रह्मा जी ने राधा और कृष्ण का विवाह कराया था, अभी भी उस स्थलीय, लेकिन वृंदावन हम गए नहीं होंगे, भांडीर वन देखे नहीं, अभी भी स्थलीय, हाँ देखिए राधा और रुक्मणी अलग, सुनिए इसीलिए आपको सही शास्त्र समझना पड़ेगा, भगवान जैसे भगवान पूरा तत्व समझाना पड़ेगा, ब्रीफली समझाता हूँ मैं, 2 मिनट में डिटेल में नहीं घुसूंगा, तो पहले मैं इसको कंसेप्ट क्लियर करता हूँ, तो भगवान की पहली शादी किससे हो गई, रुक्मणी से, नहीं वो तो राधा तो देख कैसा होता है, पहले उसको समझाना पड़ेगा, स्वकीय रस है और परकीय रस है, इस दुनिया में रस होता है, दो आदमी जब रिश्ता रखते हैं तो क्या होता है उसमें रस होता है, इस दुनिया में हम लोग जब वही ये भगवान भगवत गीता में भगवान 15वें अध्याय के पहले श्लोक में बोल रहे हैं कि यह जो भौतिक जगत है ये परछाई है,
15 अध्याय के पहला श्लोक बोलते हैं ऊर्ध्व मूलम अध शाख। ऊर्ध्व मूलम मीन्स मूल मीन्स रूट, तो ऊपर रूट है और पेड़ की ब्रांचेज नीचे है। ऐसा कोई पेड़ देखें क्या कि जड़ ऊपर हो पेड़ नीचे? देखते हैं हम लोग, जब अगर पेड़ जल के जलाशय के बगल में होगा तो परछाई में दिखेगा, रूट ऊपर होगी। तो ये दुनिया बता रहे भगवान ये परछाई के समान, इस दुनिया के रिश्ते लगते हैं सुख देंगे लेकिन देते नहीं। एक्चुअली में परछाई किसके हैं? भगवान से हमारा जो रिश्ता उसी की परछाई। सच्चा रिश्ता किसके साथ सुख देगा? भगवान के साथ। तो इस दुनिया में जो रस है वो सचमुच में संतुष्टि नहीं देता है, लेकिन भगवान के साथ वो रिश्ता जोड़ते संतुष्टि। तो सबसे लोअर रस है शांत रस। क्या रस है? जिसमें पेड़ पौधे वृंदावन में जो रहते भगवान को, बस भगवान में पाँव रख देते उसे खुश हो जाते। उससे ऊपर रस है दास्य रस, जैसे हनुमान जी सेवा करें। किस रस में? दास्य रस में, दिन रात सेवा कर। लेकिन जब प्रेम बहुत गाढ़ा हो जाता है तो साख्य रस पकड़ लेता है, तब उतना बंधन नहीं रहता। जैसे इनका कोई मान लीजिए सर स्टाफ है या पत्नी है, नहीं नहीं आई है तो पहले दास्य के भाव में सेवा करती, लेकिन जब बहुत दिनों तक सेवा कर ली, दिन रात सेवा ही करती है बेचारी, तो इनको जानती है, तो अपने भी नहीं भी कुछ बोलेंगे तभी वो जानते क्या करना है इनके लिए। सर्वेंट बिना पूछे नहीं घुस सकता रूम में, सोचेगा सर आए कि नहीं, पत्नी घुस सकती। तो साख्य रस में दास्य रस का जो भय होता है कि मैं कुछ करूँगा तो मेरे जो बॉस है कहीं गुस्सा ना हो जाए, मेरे को समझे नहीं, लेकिन वो ख़त्म हो जाएगी। इतना मेरे को समझते हैं कि मेरे को कोई डर नहीं, वो मैं जो भी कुछ उनको जबरदस्ती मीटिंग से ले भी जाऊँगी कि आपका फ्लाइट है, मेरी फ्लाइट है उनका 6 बजे का और 4 बज गया, तो अब जो जिसका रिश्ता नहीं वो नहीं घुसेगा कि सर जाने भैया हम डिस्टर्ब नहीं कर सकते। पर सर हमको उस अभी जो हमने आपको पूछा वो हमारे जवाब को अभी भी समझ में नहीं। मैं समझा रहा हूँ अभी कोई भी चीज़ देखिए, वही मैं बता रहा हूँ, कैलकुलस आप पूछोगे d/dx ऑफ 6x³ प्लस, तो मैं अब कोई आज तक सुना ही नहीं कैलकुलस का नाम। मैं कंप्लीट करता हूँ, लेट मी कंप्लीट द फिलोसफी देन यू कैन आस्क क्वेश्चन, बिकॉज वही होगा डिफ्रेंसिएशन कभी सीखा ही नहीं कोई, और अभी तक अर्थमेटिक ही जानता, अब डायरेक्ट डिफ्रेंसिएशन में आ गया तो थोड़ा तो बैकग्राउंड देना पड़ेगा। शॉर्ट में हम उसको कैसे समझाएं? समझा तो रहा हूँ ये रिप्लाई को, तो उसको कोई भी चीज़ को देखिए बिना एकदम, जब इतना बड़ा आदमी हमको इतना बड़ा आक्षेप कर रहा है क्रिश्चियन, तो हमको भी उसको थोड़ा सा तत्व तो समझाना पड़ेगा। वो बोल रहा है हमने गीता पढ़ी भाग, तो कुछ नहीं पढ़ा हो तुम सिर्फ सुपरफिशियली चाटा है। ये बॉटल को कोई ऐसे बोले हमने बॉटल पी ली पानी, ऐसे से एक घंटा भी पिएगा तो कुछ नहीं होगा, खोल के पी जान भी सकता है। देखिए बिना गुरु की कृपा के पढ़ने से नहीं होता है, श्लोकों पढ़ने से नहीं होता, वेद वही बता रहा हूँ, वेद पुराण जब तक गुरु की कृपा नहीं होगी आपको उसमें एक्सेस नहीं मिलेगा। क्या नहीं मिलेगा? एक्सेस नहीं मिलेगा। वही बता रहा हूँ, मैं बता तो रहा हूँ आपको पॉइंट कि बहुत लोग जब तक गुरु कृपा नहीं होगी वो कितना भी रट ले पूरा पूरा वेद जान ले उसका सार नहीं सीखेंगे। सार सीखने के लिए उसको गुरु की कृपा सही से शास्त्र पढ़ना हो, तो ये लोग पढ़ लेते हैं और फिर भगवान में दोष देखते हैं, इसका मतलब उनको कृपा हुई नहीं। तो मैं जो बताया था रसों के बारे में तत्व बताया था, तो साख्य रस हो गया, उससे गहरा वात्सल्य रस। जैसे माँ का प्रेम होता है बच्चों को डांट भी सकती है, खाना ही पड़ेगा तेरे, फ्रेंडशिप में भी एक लिमिट होती है। और सबसे ऊंचा रस होता माधुर्य रस, उसमें पति पत्नी पत्नी बहुत ज़्यादा सेवा कर सकती है पति का, वो जो माँ भी नहीं कर सकती, तो बहुत गहरा होता है। अब पत्नी वाले जो उसको माधुर्य रस में दो भाग हो जाते हैं, एक स्वकीय भाव और एक परकीय भाव। तो स्वकीय भाव में विवाहित होकर आदमी सेवा करती है, परकीय में विवाह नहीं होता है लेकिन विवाह दोनों में प्रेम है। तो रूप गोस्वामी बोलते हैं कि परकीय भाव में ज़्यादा रस है, जब शादी नहीं हुई है, शादी हो गई तो फिर अपनी पत्नी है, लेकिन परकिया भाव में क्या होता है ना, एक वो रहता है कि बहुत बंधन रहते, तो बंधनों के बाद जब आप भक्ति करते तो फिर आपको और उसमें राधा रानी को कृष्ण से मिलना है तो उनको और समर्पण करना पड़ता है। तो ये सबसे ऊंची चीज़ है। उसी प्रकार से हम लोग केजी के स्टूडेंट अगर मान लीजिए ग्रेजुएशन लेवल का चीज़ को समझना चाहें तो सबसे पहले केजी समझना पड़ेगा हम लोग शरीर नहीं आत्मा, इतना तो हमको समझ में नहीं आता है, इतना तो हमको समझ में आता है कि हम लोग शरीर नहीं, अभी भी हमारे अंदर काम आते हैं, क्रोध आते हैं, लोभ आते हैं, ये सब कथाओं कौन सुना रहे? सुखदेव गोस्वामी सुना रहे। जो व्यक्ति नग्न थे, रस्ते जा रहे थे, माताएं स्नान कर रहे थे, उनको कोई विकार ही नहीं हो रहा, भागवत प्रमाण है। सुखदेव गोस्वामी रस्ते जा रहे हैं
16 साल के लड़के हैं, नग्न हैं, माताएं स्नान करें, उनको देख के वो कपड़ा भी नहीं पहनती माताएं। तो व्यासदेव आते पीछे से, उनको देख के वो कपड़ा पहन लेते। व्यासदेव बोले, अरे मेरा बेटा तो मेरे से यंग है, मैं तो बूढ़ा हो गया हूँ, मेरे को देखे आप कपड़ा ढक रही, उसको देखे आप नहीं ढकी। बोले आपका बेटा शरीर के स्तर पर नहीं, वो अमोघ दृक्य, उसकी आँख में वासना ही नहीं। जनक महाराज ने सुखदेव जी का टेस्ट लिया। सुखदेव गोस्वामी को पूरा एक महल में घुमाया गया, जहाँ पर उनके मुंह में शक्कर रख दी गई और माताएं मतलब अप्सराएं नृत्य कर रही हैं और उनके हाथ में घी का एक पूरा एकदम दिया दे दिया गया, घी भर के, और पूरा घूम के आगे एक बूंद घी नहीं गिरा, उनके मुंह में शक्कर पिघली नहीं। ये थे सुखदेव गोस्वामी जो भागवत बता रहे। तो बता रहे जब तक कोई आदमी, तो ये राधा की जो लीला है, राधा और रुक्मणी में कोई अंतर नहीं, लेकिन भगवान लीला के रस को बढ़ाने के लिए, उसमें और रोमांच लाने के लिए ऐसा स्वकीय और परकीय का भेद, तो ये बहुत ऊंची चीज है। ये क्या है? बहुत ऊंची चीज। और जीव गोस्वामी इसकी पुष्टि करने के लिए, कैसे उनका रिश्ता कोई नॉन बोनाफाइड नहीं है, वो यहाँ पर ये भी समझाते कि देखिए कि राधा और गर्ग संहिता में आता है कि राधा और कृष्ण की लीला की जो विवाह है वो ऑलरेडी जी भगवान ने, ब्रह्मा जी ने करवा दी थी। कि लोग पूछेंगे क्वेश्चन कि अरे ये लोग तो विवाहित नहीं, तो ऐसा क्यों किया? तो सब चीज़ का हमारे शास्त्रों में एक्सप्लेनेशन है, पूरा पूरा फुल डिटेल। और सबसे बड़ा प्रूफ है, आप कृष्ण का नाम लीजिए, राम का नाम लीजिए, आपका हृदय शुद्ध हो जाता है। मैं आज 20 साल से भगवान का नाम जप कर रहा हूँ, दूसरों को सिखा रहा हूँ। मेरे हृदय में इतनी ज़्यादा काम वासना थी, लेकिन जब से मैं जप किया, काफ़ी मेरी वासना एकदम, नहीं तो मैं कैसे इस कपड़े में रह सकता हूँ, कैसे मैं इस जीवन जी सकता हूँ सुखी से। तो जब इस भगवान कृष्ण का नाम लेने से काम वासना कम हो जाए, तो कैसे उनके अंदर काम हो सकता है? प्रैक्टिकल सी बात है भाई, जिनका नाम लेने से हमारी काम वासना कम हो जा रही, उनके अंदर कैसे कोई गलत हो सकती है? ऐसा सुखदेव गोस्वामी सब आर्ग्यूमेंट देते हैं, 10वें स्कंद में दिया हुआ है भागवत में। और जहाँ तक 16108 रानियों की बात है, तो हम लोग को लगता है इतनी रानियों शादी की, 16100 जो रानी थी, भौमासुर नाम का एक असुर था, वो क्या करता था, राजाओं की कन्याओं को उठा के अपने महल में रख लेता था। ऐसे करके 16100 रानियों को उसने महल में बांध कर कन्याओं को। अब फिर वो प्रार्थना कर रही थी भगवान से, तो भगवान सत्यभामा को लेके आते हैं, उसको समझाते, देखो तुम छोड़ दो तो हम लोग को छोड़ देंगे, लेकिन वो सुधरता है तो भगवान मार देते। तब ये सब स्त्री बच्चियाँ भगवान से, भगवान हम लोग घर से बाहर निकल चुकी हैं, अब हमको कोई स्वीकार करेगा नहीं, तो आप हमको स्वीकार करें। तब जाकर भगवान इनसे विवाह, जब मैं पहली बार भागवत में अपने आँखों से पढ़ा, तब मेरे को समझ में आया, इतने दिन से मैं गलत सोचता था कि भगवान बस कामुक, ये कितने लोगों को पता था सब चीज़, सब भागवत में दिया हुआ है। तब पता चलता है कि भगवान किसी के प्रति उनको काम वासना नहीं थी, समझ रहे हैं? हाँ, उनकी भागवत में पढ़ेंगे, उसके बाद 70 चैप्टर में आता है। हाँ, वो 21,000 पटराने की बात कर रहे थे, तो वो बोले थे कि सब कृष्ण को अपने मन से ही प्रतिमान लिया, कृष्ण नहीं था, मन से प्रतिमान, नहीं नहीं ऐसा मन से बोलते, शास्त्र में दिया हुआ है, रुक्मणी से विवाह हुआ है, प्रॉपर विवाह हुआ है, पूरा यशोदा आनंद देव की 21,000 का, 16,108 का, 16,000 में बात करते करते बूढ़े हो जाएंगे कृष्ण तो। नहीं नहीं तो बताया था आपको, 16 पहली विवाह हुआ रुक्मणी के साथ, पहले किसके साथ हुआ, ये 10वें स्कंद के 52-53 दो अध्याय में दिया हुआ। 55 में आएंगे तो सत्राजीत की बेटी सत्यभामा से विवाह हुआ, एक साथ में कर दिया। नहीं नहीं नहीं, हाँ वो 16,100 का एक साथ हुआ, वो एक साथ पर, वो तो जेल में थी, और भगवान जी ने कैसे, राधा से मीरा कमती भक्त नहीं थी कृष्ण, मीरा भी तो भगवान की बड़ी भक्त, कृष्ण से राधा से कमती भक्त नहीं थी मीरा, तो सबको तो राधा की कृपा से भक्ति मिल रही है। तो अभी सुनिए, पॉइंट बता रहा हूँ, तो रुक्मणी जी से विवाह हो गया, सुनिए, रुक्मणी से विवाह हो गया, ध्यान से सुनिए, रुक्मणी से विवाह हो गया, फिर उसके बाद मतलब लंबी स्टोरी, भागवत आप पढ़ेंगे ना, सब कुछ दिया हुआ। उसका 2 नंबर विवाह हुआ जामवती से, उसका 3 नंबर हुआ सत्यभामा से, उसके बाद हुआ 4था कालिंदी से, फिर 5वां भद्रा से, 6ठा हुआ मित्रविंद से, 7वां हुआ सत्या से, 8वां हुआ
आठवा हुआ सत्या के बाद कौन थी, हाँ नहीं उसका उसके बाद है रोहिणी सब, ऐसे करके 16108 विवाह भगवान के, सबका पूरा डिटेल एक्सक्रिप्शन दिया हुआ इसे, लेकिन पॉइंट हम लोग पढ़ते नहीं, सब दिया हुआ है। तो अब शाम का कितना बजे रहेगा? 6 बजे से रामायण है, और 6 बजे से रामायण में क्या होगा, प्रवचन या कैसे? रामकथा उसमें तो सबके लिए कथा दो। शाम वाला सेमिनार थोड़ा वही ह्यूमन टू एनिमल, एनिमल टू ह्यूमन होगा, और दो लेवल पे लेक्चर देना पड़ता हम लोग को। एक है कि अभी जो मनुष्य जानवर टाइप के लोगों को मनुष्य बनना चाहिए, एटलीस्ट दूसरों फील की फीलिंग, पत्नी की फीलिंग फील कीजिए, ये सब चीज़ भी मनुष्य तो बनिए एटलीस्ट, समझ रहे मनुष्य फिर गुरु प्रभु जी यहाँ तक लाएंगे। अभी 3 बजे वाला लेक्चर रहेगा वो मनुष्य से डिविनिटी था, वो रामायण कथा है, और इसमें तो हमको पहले लोगों को तो सेमिनार का टॉपिक है टेक अ ब्रेक विदाउट बिफोर यू टेक अ बिफोर यू ब्रेक, तो वही कि आजकल लोग रिश्तों में कैसे इमोशंस लाना वही उनको पता नहीं। माँ बाप के प्रति उनका रिस्पेक्ट नहीं, जो माँ बाप जीवन भर उसको पाला है, लड़की बोलती है कुछ नहीं किया मेरे लिए, कैसा एब्सर्ड स्टेटमेंट कोई बोल सकता है, 25 साल बड़ी हो गई और बोलती है मेरे को माँ बाप कुछ नहीं किया। मैं पूछा कुछ नहीं किया तो तुम ऐसी बड़ी खोड़ी हो गई क्या, छोटा सा 100 चीज़ किया, एक गलती कर दिया तो उसको लेके कुछ नहीं किया। तो सब जगह है प्रभु, तो इसको सिखा सब घरों में इसको ठीक नहीं बोल रहा है, सिर्फ बेटी का बात नहीं है ना, सब जगह है, तो सब जगह ही, तो इसको ठीक करना पड़ेगा। अभी यहाँ पे सब कुछ करके दे देते हैं तो बोलते हैं कुछ नहीं मिल रहा, उसको ठीक करना पड़ेगा ना, ये एटीट्यूड, ये गैटीट्यूड ये गलत है ना, इसी के कारण दुखी रहता आदमी। 100 चीज़ अच्छा कर रहा है लेकिन वो एक चीज़ गलत पकड़ के गलती खोजे तो दुखी रहेगा जीवन में एटीट्यूड। हाँ जैसे आपने बोला कि कृष्ण की 16108 शादी, 16100 तो वो एक साथ हो गए, बाकी एक एक करके हो, सात तक ले तो इसमें राधा का नाम नहीं है, राधा का बचपन में हो गई थी। 16108 में राधा के साथ विवाह जो है गुप्त वे में हुआ, ब्रह्मा जी आए सब देवता है, ये उसमें किसी को पता नहीं चला, तो ये जो विवाह हुआ है गंधर्व 8 तरह के विवाह होते हैं, तो सर गंधर्विवाह का किसका कौन, गंधर्व विवाह, लव मैरिज को गंधर्व, राक्षस विवाह होता है भगा के ले जाना, मतलब अलग अलग विवाह 8 स्टाइल है विवाह के, समझ रहे हैं। तो ब्रह्म ये रुक जो राधा रानी का विवाह ये गुप्त है, किसी को पता नहीं चला, कृष्ण 5 साल के थे, राधा रानी छोटी थी, स्टॉर्म आया, मतलब गर्म समुद्र पूरा डिटेल है, कृष्ण ब्रह्मा जी आए वहाँ पर, इन दोनों को शादी करवा दिए बड़ा रूप करवा के, फिर ये लोग छोटे रूप होकर फिर चले गए, किसी को नहीं पता चला। सर हम माफ करिएगा, हम पहले बार सुने कि ब्रह्मा जी ना करके राधा की शादी, अभी भी है वृंदावन में जगह भांडीर, चलिए आप मेरे साथ चलिए गर्ग संहिता, हाँ गर्ग, अरे भांडीर बन आपका गर्ग संहिता में दिया, गर्ग चलिए हमारे साथ वृंदावन में लेके जा रहा हूँ, क्योंकि वो एक ऐसी जगह है भगवान की बहुत ही प्राइवेट और बहुत ही पर्सनल जगह है, जहाँ पर जाने से आदमी के कहते हैं समस्त पाप हो सकते हैं, तो उस जगह पर जाने के लिए केवल भगवान की कृपा और भगवान की आज्ञा होनी बहुत जरूरी है, वो ही जा सकता है, हाँ उसी की नॉलेज में आएगा, आप जा रहे हैं हो सकता है आपका रास्ते ही बदल जाए। अभी कलकत्ता से, अरे मैं बताऊँ एग्जाम्पल बताऊँ इसी का, मेरे एक विदेश से एक व्यक्ति आए थे वृंदावन, वो जर्मनी से आ रहे थे, सोचे वृंदावन का बहुत नाम सुने वृंदावन, तो उनकी इच्छा होगी वृंदावन चलते हैं, वहाँ मयूर सुनेंगे भगवान का धाम है, सुन के अट्रैक्ट होकर आ गए, आए दिल्ली एयरपोर्ट में लैंड किए, टैक्सी कैब हायर किए, आ ही रहे थे वृंदावन की ओर, जब घुसे तो रास्ते में देखे टट्टी वट्टी पड़ी है, अब उनको तो विदेश में आदत है सफाई में रहने की, बोले ये वृंदावन है इतना घटिया, टैक्सी से उतरे भी नहीं, बोले वापस चलो, और वो दिल्ली एयरपोर्ट से फिर फ्लाइट ले, तो भगवान बुलाए नहीं, इतना आसान नहीं, आसान नहीं, इतना मजाक थोड़ा ना, और आप जा आ भी गए तभी जरूरी नहीं है कि आप गुरु की कृपा नहीं होगी तो समझे, हमारा
माता रानी बुलाएगी, कोई जा सकता है? नहीं जा। अभी वृंदावन में गया था कुछ दिन पहले, तो मैंने देखा, मेरे प्रोग्राम था दिल्ली में, तो वृंदावन में 10 दिन का मेरा यात्रा था, बच्चों का ट्रेनिंग देनी थी, फिर वहाँ से मैं निकल रहा दिल्ली में प्रोग्राम के लिए, फिर अयोध्या। तो मैं दिल्ली के प्रोग्राम के लिए गाड़ी पकड़ ही रहा था, मेरी गाड़ी थी, तो मैं देखा एक आदमी बांके बिहारी से निकला, बड़ी भीड़ थी, संडे था, खूब लोग आए हुए थे, और बांके बिहारी से निकला, पूरा गदगद चेहरा, यहाँ पर राधे राधे, एकदम बढ़िया, एकदम भगवान राधे राधे का सब सॉल उड़ा हुआ, उसकी पत्नी बगल में, एकदम मोटा ताज़ा, बहुत अच्छी बात। अभी बिंदाधा बांके बिहारी जी का दर्शन करके, और हाथ में क्या था समझ रहे, सच बता, अपने आँखों से देखा, तो क्या प्रभाव पड़ता है? केवल धाम जाने से नहीं होगा, जब तक भगवान की कृपा नहीं होगी आपको भगवान के दर्शन होंगे। इसलिए गुरु वैष्णव के सानिध्य में सही से भक्ति करने पर भगवान दर्शन, इसलिए सब कुछ है, लेकिन वही है सर, इतनी भक्ति करें तो परिवार कैसे चलेगा? परिवार और अच्छा चलता है, और अच्छा चलता है, और एकदम बढ़िया चलता है। भक्ति नहीं करें इसलिए नहीं चल रहे। मैं तो एक केवल ब्रह्मचारी हूँ, मैं जिनको गाइड करता हूँ ज़्यादा तो सब शादीशुदा ही है। आप बताइए, जो आप बताइए, शिव जी है, तो आपका जो आपके अंदर एक गुण आ जाएगा कि आप शांत रहना सीख जाएंगे, शांत रहना सीख जाएंगे, मैं चाहे कुछ भी बोल रहा हूँ, मैं चाहे कुछ भी बोल रहा हूँ, सुन रहे हैं बस, आप उसको कोई रिप्लाई नहीं कर रहे, वो भी खराब है। नहीं नहीं, रिप्लाई करते हैं जरूरत पे, वो कंट्रोल है, अब वो आप अपने आप में सांझे, मैं अपनी भक्ति किया, आज मैं जब भक्ति हो गया तो सब भगवान खुश हैं, आप शादी करके लाए वो भगवान भी खुश हैं, दूसरे भी खुश हैं। आज मान लीजिए मैं शादी भी करता तो पत्नी से और अच्छा व्यवहार ही करता, अगर मैं करता भी तो, क्योंकि मैं अपने आप में संतुष्ट। नहीं नहीं, दिन भर पाठ पूजा, अर्जुन यही तो गलती हम लोग के मन में बैठ गया कि पाठ पूजा, ऐसा नहीं। अर्जुन को भगवान क्या बोले? अर्जुन को थोड़ा ना बोले, अर्जुन गीता सुनने के बाद अर्जुन बोलता भगवान समझ में आ गया, आप ही सब करते हैं इसलिए मैं जाके सो जाता हूँ, अब युद्ध जीता के चले जाइएगा, ऐसा थोड़ा ना बोला। अर्जुन को बोला फाइट, गीता में देखेंगे अर्जुन को बोल रहे हैं माम अनुस्मरम युद्ध, आप ही बताइए, अगर माँ बच्चे से प्रेम करते उसके लिए खाना नहीं बनाएगी? और धृतराष्ट्र ये बोलता था कि कृष्ण ही भड़काया अर्जुन को परिवार को खत्म करने के लिए, धृतराष्ट्र ये बोला कृष्ण भड़काए परिवार को खत्म करने के लिए, नहीं परिवार के अंदर अधर्म को खत्म करने, नहीं तो फिर युधिष्ठिर को ही मरवा देते, वो भी तो परिवार का था, क्यों पांडव तो मरे ही नहीं, वही बता नहीं तो परिवार में अगर देखा परिवार को भड़काया तो फिर युधिष्ठिर के प्रति भड़का देता, लेकिन वो केवल किसके, सब पता था, तो भाई तो है, उनका भाई था, उनका पॉइंट है, देखिए भगवान ने अधर्म को हटाया, अधर्म के साथ जो था उसको जाना ही पड़ेगा, गेहूं के साथ तो गुण तो पीछे, तो भगवान जो भी करते देखे। अच्छा तो जिनका प्रश्न है आपका कि कैसे हम लोग, मैं तो अपने जीवन में देखा हूँ कि जो पति पत्नी अच्छे से भक्ति करते वो लोग अच्छे से अपने बच्चे का भी पालन पोषण करते, अच्छे से जॉब भी करते, कि मैं भगवान का प्रतिनिधि हूँ तो अच्छे से नहीं करूँगा क्या? आज मेरे को क्लास देना, अगर मैं भगवान का भक्त तो अच्छे से क्लास दूंगा कि मेरे कुछ बोलने से दो लोगों को फ़ायदा हो, नहीं तो फिर मैं ऐसे झूठ मूठ का बोलूँगा, मैं बिना पैसे लिए करता हूँ तो और ज़्यादा प्रिपरेशन करता हूँ, क्योंकि मेरे को भगवान के प्लेजर के लिए काम करना है। तो इस हिसाब से तो उनकी मतलब 16,109 हो गई, मतलब शादी है, वैसे देखा जाए तो भगवान की, वैसे करोड़ों करोड़ों शादी किए भगवान, सुनिए कैसे, अभी ये सब आपको मैं समझा रहा हूँ आपको, सुनिए। भगवान जब 5 साल के थे तो एक दिन क्या हुआ, भगवान जब गए तो ब्रह्म विमोहन लीला हुई, ब्रह्मा जी ने सोचा, ब्रह्मा जी ने देखा भगवान अपने भक्तों के साथ खा रहे हैं, और खाते समय उन्होंने क्या किया, मधुसूदन की छाछ छुरा ली, अब मधुसूदन गुस्सा आ गया, तो मेरी छाँछ के चुला ले ली, तो गाली देने लगा, तो कृष्णा बोला बेटा तू चोरी कर छोड़ेंगे नहीं, उसको गाला मारा कि छोड़ तो ना देंगे, तो मुंह से निकल गई छाँछ, कृष्णा उसको पी ली, मधुसूदन पी लिया, कभी वो उसकी छाँछ चुरा लिया, वो चुरा लिया, अब ब्रह्मा जी ऊपर से देख रहे थे, अरे ये परम पुरुषोत्तम भगवान, इसको हम लोग प्रणाम करते हैं, इसकी पूजा करते हैं, दूसरे इसकी झूठा खा रहा है, ये कैसे भगवान हो सकता है, हमको विश्वास नहीं हो रहा है। तो उसने बोला हम टेस्ट लेंगे, ब्रह्मा जी किसका टेस्ट लेना चालू कर दिए, भगवान का। तो उन्होंने क्या किया, टेस्ट लेने के लिए सोचा क्या करें, तो भगवान बछड़े चला रहे थे,
उन्होंने बछड़ों को चुरा के कहाँ कर दिया, गुफा में बंद कर दिया। अब सब बच्चे चिंतित हो गए, भगवान बोले चिंतित मत हो, तुम लोग प्रसाद खरे खाओ, मैं देख के आता हूँ। जब भगवान उधर बछड़ों को देखने गए तब तक गोपबालों को भी चुरा लिया। अब भगवान आए तो ना गोपबाल न भगवान चिंतित हो गए, भाई घर जाएंगे तो फिर सब लोग पूछेगा कहाँ गए। तो भगवान ने अपनी शक्ति से सबको विस्तार, और ब्रह्मा जी एक सेकंड वापस आए, मतलब उनका एक सेकंड ब्रह्मलोक का यहाँ पर एक साल बीत गया। तो देखते अब क्या हुआ, तो कृष्ण खोज रहे होंगे, परेशान होंगे। देखते कृष्ण वैसे के वैसे बैठे हुए, वैसे के वैसे खा रहे, वैसे के वैसे बछड़े। बोले अरे मैं तो छुपाया था गुफा में, दौड़ के गए गुफा में, देखे उधर भी वो सो लेटे हुए, इधर आए देखे इधर भी है। उनको लगता है कृष्णा छलिया है, इधर मैं जब इधर से जाता हूँ तब तक उधर भेज देता है। तो पूरा ब्रह्मा जी स्पीड लगा दिए, लूप लगा दिए, स्पीड इन्फिनिटी कर दिए समझ रहे, लेकिन फिर भी जितना भी स्पीड करते देखते इधर भी है इधर भी। तब ब्रह्मा जी का सर चकराने लगा, वाह वाह कुछ तो गड़बड़ हुआ है। तब फिर भगवान देखे कि अब समझ गया, तब फिर भगवान दिखाया कि जितने ही बछड़े थे सब भगवान के चतुर्भुज रूप थे, जितने भी गोप थे सब तो भगवान ही अपने सबको रूप में विस्तार की। और उसी समय अब एक साल जो बीता, तो एक साल में वृंदावन में सभी गायों की इच्छा थी कि हम भी कृष्ण को दूध पिलाएं अपनी माँ की तरह, अपने बच्चे की तरह। तो सभी गायों को कृष्ण ने क्या किया, बछड़े कौन थे, कृष्ण ही थे, एक साल के सब बछड़े कौन बने, वो तो चोरी हो चुके मतलब। तो सब बछड़ों को मतलब कृष्ण, सब गायों को कृष्ण को दूध पिलाने, और जितनी भी गोपियाँ थी बड़ी गोपियाँ वो चाहती थी कृष्ण को हम भी दूध पिलाएं। अब जितने भी छोटे बच्चे थे अपने घर में जाते माँ का दूध पीते थे, तो कृष्ण सबका दूध भी पी, और सब यंग गोपियों की इच्छा थी कि हम कृष्ण से। तो जब जितने भी बच्चे थे जो जितनी छोटी बच्चियाँ थी उनकी शादी मन में इच्छा थी, राधा हूँ सब जितनी भी गांव की बच्चियाँ थी कि हम कृष्ण से शादी करें। अब जितने भी बच्चे थे कौन थे, 5 साल वाले 6 साल वाले जो भी कृष्ण के साथ खेलते सब कौन थे, वो तो कृष्ण ही थे। और उसी पौर्णमासी ने बोल दिया, पौर्णमासी वहाँ की मतलब गुरु टाइप की थी, कि मेरे अनुसार अभी कैलकुलेशन के अनुसार अभी इस साल बहुत अच्छा लगा ना शादी के लिए, अभी ये कर दीजिए शादी। तो सबका शादी तो ऑलरेडी किससे हो गया, कृष्ण से ही हो गया। तो आचार्यों ने बहुत बढ़िया से टीका टिप्पणी करके सब समझाया। तो ब्रज में एक्चुअली में सब कृष्ण की ही पत्नियां थी, टेक्निकली मतलब 1,000, 16,000, 108 ऑफिशियल, अनऑफिशियल बहुत कुछ। पर सर ये चीज़ मेरे दिमाग में है, आज हमारे धर्म मैं जो बोल रहा हूँ शास्त्रों से बोल रहा हूँ, श्लोक दिखा दूंगा आपको, ये जो मैं बता रहा हूँ ये भगवत का अलग है। नहीं नहीं, ग्रंथ में राधा रानी का उल्लेख डायरेक्ट नहीं है सर, ये गर्ग संहिता में उल्लेख, कुछ चीज़ों को ब्रह्मा जी सुखदेव गोस्वामी वहाँ पर नहीं बोल रहे, दूसरे ग्रंथ में ब्रह्मा जी बता रहे, क्योंकि कुछ गुह्य लीला है, क्योंकि उस लीला को कोई ब्रजवासी नहीं देखे। ब्रह्मा जी आए, देवता आए हैं, वो लोग के सामने विवाह हुआ है, समझ रहे हैं, ये गर्ग गर्ग संहिता में दिया। ठीक है, बहुत अच्छा लगा आप लोगों के साथ मुझे इंटरेक्ट कर। हमको हम लोगों को इतनी लिबर्टी दे के रखे कि हम हमारे दिल खोल के आपसे प्रश्न करें, तो हमने भी दिल खोल के पूछा प्रश्न। देखिए मेरे से कोई मन में ये प्रभु का लीला है। मैं जब स्टूडेंट था मैं कम से कम 3,000 क्वेश्चन पूछा हूँ, क्योंकि मेरे जीवन में क्वेश्चन थे, और कोई आज तक ना पिताजी क्वेश्चन का उत्तर दिए ना माता, ज़्यादा पूछेंगे बोलते पागल हो गया, ज़्यादा पूछ लेंगे तो बोलेंगे तू आत्मा परमात्मा तुम साधु बन जाएगा, छोड़ छोड़।